You can chain me, you can torture me, you can destroy this body, but you will never imprison my mind. With this quote of Mahatma Gandhi, good afternoon everyone. I, Vijaya Mishra, on behalf of Public Policy and Opinion Cell, welcome you all to the Indian Governance Summit 2022, the flagship event of Public Policy and Opinion Cell. Who will be a better person as a chief guest who is himself involved in policy making? We have with us Mr. Durga Shankar Mishra, Chief Secretary, Government of Uttar Pradesh. With us, we also have Professor Abhay Karandikar, Director of Indian Institute of Technology, Kanpur. We have Professor Siddharth Panda, Dean of Student Affairs, IIT Kanpur. Public Policy and Opinion Cell is a student body in IIT Kanpur that brings global events into valuable perspective. We aim to provide our members with first-class exposure to world leaders, policy makers, historians, and frontiers of economics for years. We are the only student-run public policy cell among the 23 IITs nationwide. We aim to engage students in discussions on important social, economic, political, and historical issues and expose them to the challenges of policy making, encouraging them to pursue careers in the field of public policy and governance. Quoted by Abraham Lincoln, nearly all men can stand adversity. But if you want to test a man's character, give him power. Indian Governance Summit is our initiative to dive deeply into public policy, leadership, and governance. We host competitions, talks, and panel discussions. Pandemic affected everyone, and we are no exception. So this would be our first major offline event after the pandemic, and we are extremely happy to have you. Now, we'll start today's session by following the tradition of lighting the diya. After that, we'll present a plant sampling to welcome our chief guest. Can I have the auspicious presence of Mr. Durga Shankar Mishra, Professor Karandikar, and Panda. Now, I would like to invite Professor Siddharth Panda to introduce and welcome our chief guest, Mr. Durga Shankar Mishra. It is my pleasure to introduce the speaker, Mr. Durga Shankar Mishra. But you might be wondering why we discuss public policy in a technical institute. The answer is simple. Technology gives solutions, but policy implements a solution. If we want to take benefits of technology to the last person in the societal ladder, we need an amalgamation of technology and public policy.
currently working as Chief Secretary Uttar Pradesh. Mr. Durga Shankar Mishra belongs to the 1984 batch of the Indian Administrative Service of the Uttar Pradesh Cadre. He has held various senior assignments in the state and the union governments, covering revenue administration, internal security, and vigilance. He has served as Principal Secretary to the Chief Minister of Uttar Pradesh for over 2 years, and he was a Secretary to the Government of India in the Ministry of Housing and Urban Affairs for over 4.5 years and played a pivotal role in planning and executing various flagship urban missions like the Swachh Bharat Mission Urban, the Pradhan Mantri Awas Yojana Urban, the Pradhan Mantri Street Vendor Atmanirbhar Nidhi, developer of Metro Rails, etc. He is our alumnus. He got his BTech in Electrical Engineering from IIT Kanpur in 1983. And also, Mr. Mishra is an MBA in International Business from the University of Western Sydney, Australia, and has a postgraduate diploma in Public Policy from the International Institute of Social Studies, The Hague, Netherlands. He has taken a keen interest in promoting good governance and has published various papers on the subjects of good governance, public administration, and development of administration in national and international journals and books. He has represented the union and state governments at various national and international fora and has participated in such workshops and conferences. He has been a visiting faculty at the University of Guelph, Canada, and he is fond of trekking, sports, and tourism. With this brief introduction, I would like to invite Mr. Mishra to address our students. Sir, the stage is yours. Professor Karandikar, Director of Indian Institute of Technology, Kanpur. Professor Panda, Dean of Student Affairs. The other, if there is any other faculty member, I am not seeing anyone else, but all the students from IIT Kanpur and all the students of IITs, 23 IITs, because I was told that this is a pan-IIT event. So I believe that students from all across the country, from different IITs, have already joined, and they are joined digitally. A very good afternoon to all of you. It's my privilege to come and talk to you in this hall where I had various classes, L6. And when I entered this hall, I remembered many incidences in this hall. One of the incidents I remember, Professor Sharma. He was a professor of sociology. I do not know whether you know him or not. I don't know whether he's Professor Sharma. And he was used to giving examples when I was in Philadelphia, when I was in Sydney, when I was in Germany, when I was in this, when I was in this. He was a professor of social science, social studies. And he used to take two different parts of the world as if things have come from there, and he used to give examples there. He used to keep a beard like this. I mean, there's a huge beard like you had seen Rabindranath Tagore, something of the same kind. He was a small height, but a beard almost, I mean, matching his height. So this was his Professor Sharma's this thing. And we used to mimic him. Like in the class, outside the class, in our conversations, we used to say that, well, when I was in Philadelphia, when I was in London, when I was in Paris, that's how we used to mimic him. And I mean, I'm not able to say the same way, but we had good number of people who used to participate in drama and all. So they could mimic very well, because he used to speak in a particular manner. So one fine morning in this same class, L6, Professor Sharma had come a bit earlier, and we were all sitting. And we were all, and most of us were mimicking him, not even knowing that he's here in the hall. Because that day he had come clean shaved. And we had never seen Professor Sharma in clean shave, so we couldn't recognize him. So after hearing some mimicry, he started saying that when I was here and when I was there,
So then we could immediately catch he's the right person and any who are giving money. So that I'm reminded of that L6 event when I was in, I think, third year. Well, मैं सामान्य तौर पे सभी जगह हिंदी में बात करता हूँ और बहुत प्राउडली बात करता हूँ क्योंकि हिंदी हमारी मातृभाषा है. और मैंने दुनिया भर में घूम करके तमाम सारे बहुत सारे वर्ल्ड फोरम्स पे इन डिफरेंट कैपेसिटीज़ में इंटर गवर्नमेंटल एक्सचेंजेस के बारे में जगह जगह बात किया. आई फाइंड पीपल फील प्राउड इन टॉकिंग इन देयर ओन लैंग्वेज. चाहे रसिया हो तो रशियन बात करेगा, जर्मनी होगा तो जर्मन में करेगा, जापान में करेंगे तो जापानीज में करेगा, फ्रांस में जाएंगे तो फ्रेंच में करेगा. बट हम लोग हर जगह जा कर के वहाँ पर हम अंग्रेजी में बात करते हैं. एंड दिस हैज़ हैपेंड वन ऑफ द इवेंट विच ट्रिगर्ड मी व्हेन आई वाज जॉइंट सेक्रेटरी फॉरनर इन मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स. कि हमारी इंटर गवर्नमेंटल टॉक थी और उसमें वन साइड मैं लीड कर रहा था, अदर साइड समबडी फ्रॉम द रशिया वॉज लीडिंग. दिस वॉज अ मीटिंग इन मॉस्को और वहाँ पर हम बात कर रहे थे. मैं कुछ दो तीन लाइन बोलता था, उसको कोई उसको ट्रांसलेट करके फिर रशियन में बोलता था, सामने वाला कोई रशियन में बोलता था, फिर कोई ट्रांसलेट करके उसको अंग्रेजी में बोलता था. सो वी हैड दिस कन्वर्सेशन फॉर ऑलमोस्ट 3.5 आवर्स. और उसके बाद मैं लंच पे गया, ही स्टार्टेड स्पीकिंग वेरी फ्लुएंट इंग्लिश. आई मीन एज गुड एज अस, मैंने नॉट कहीं किसी प्रकार का गैप नहीं. तो मैं उससे पूछा कि हम लोग इतने बेवकूफ़ क्यों बन रहे थे. अगर हम वो सारे कन्वर्सेशन अगर हम अंग्रेजी में सीधे करते, मे बी आवर कन्वर्सेशन कुड हैव बीन मच मोर यूजफुल, मच मोर फ्रूटफुल. ओके, यू अंडरस्टूड मी, आई अंडरस्टूड. यहाँ पे तो मैं जब तक दो चार लाइन बोलूँ तो मैं रुकना पड़ता था, कभी तब तक उस हमारे ट्रांसलेटर को समझ नहीं आया और तुम भी बोलते थे तो वो समझना पड़ता था. ही सेज दिस इज आवर ऑफिशियल बिजनेस रूल दैट एनी कन्वर्सेशन हैज़ टू बी इन रशियन. But here I am in a gathering for the lunch, इसलिए मैं आपसे अंग्रेजी बोल रहा हूँ. एंड सिमिलर इंसिडेंट हैपेंड इन टोक्यो, सिमिलर इंसिडेंट हैपेंड इन डच, दैट इज इन द हेग. सो सच काइंड ऑफ थिंग, इफ दे फील प्राउड ऑफ देयर ओन लैंग्वेज, वाई शुड वी नॉट. इनफैक्ट अभी हाल में आपको मालूम होगा कि हमारे माननीय गृह मंत्री जी ने मेडिकल एजुकेशन को पूरा हिंदी में ट्रांसलेशन की एक्सरसाइज चालू कर. A lot of medical texts have been translated into Hindi. बहुत सारे राज्यों में, हमारे प्रदेश में भी बहुत सारे, we are after our institutions to get them translated into Hindi. और why Hindi? आप national education policy अगर आप पढ़ोगे तो national education policy कहती है कि not in Hindi, but कहती है कि हमारी local languages, हमें अपनी, जैसे कि तमिल है तो तमिल में, जर्मन हमारा जो मलयाली है तो मलयालम में, तेलुगु है तो तेलुगु में, बंगाल है तो बंगाली में, और साथ में हिंदी में भी. कि जब हम जिस भाषा में सोते हैं, जागते हैं, सब कुछ काम करते हैं, वो सारा का सारा अगर हम उसी भाषा में करेंगे, वी आर मोर एक्सप्रेसिव, वी आर मोर क्रिएटिव, वी कैन थिंक, वी कैन इमेजिन, वी कैन क्रिएट थिंग्स इन आवर ओन लैंग्वेज. क्योंकि लैंग्वेज इज नथिंग बट इट्स ओनली ए मीडिया टू ट्रांसलेट वॉट वी आर थिंकिंग और वॉट वी आर प्लानिंग. तो अगर वो लैंग्वेज जिसमें हम सबसे ज़्यादा कम्फर्टेबल है, वो लैंग्वेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है. तो तब से मैंने निर्णय लिया कि अब मैं हमेशा किसी भी फोरम पे, अगर वहाँ पे अंग्रेज नहीं है, ऐसे लोग नहीं जिनको समझ में नहीं आती बात, मैं हमेशा हिंदी में बात करूँगा. और एज ए सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, आई मस्ट हैव बीन वन ऑफ द रेयर सेक्रेटरीज हु हैव स्पोकन इन हिंदी ऑन ऑल फोरम्स. सारे के सारे फोरम्स में मैंने हिंदी में बात की, ओनली विद दिस कमिटमेंट. यहाँ पर मैंने IIT में देखा, उस समय IIT जब हम लोग आपके जैसे हुआ करते थे, जब थर्ड ईयर के बाद लोगों की भाषा तो नहीं बदलती थी, टंग बदल जाती थी. पता नहीं आजकल होता कि नहीं आता, क्योंकि मैं इतने सालों के बाद IIT में, मैं यहाँ पे पास आउट किया 1983 में. तो हम लोग जब थर्ड ईयर में पहुँचते तो बहुत लोग टंग ट्विस्ट करके बोलना चालू कर देते थे, एज इफ दे आर ऑलरेडी इन द फॉरेन लैंड. वो किसी विदेश बिजी, वो अमेरिका पहुँच गए और वहाँ पर उसी तरह से बोलेंगे तो लगेगा कि वो अमेरिकन हो गए. ताकि दिस यूज टू बी, आई एम सेइंग वेरी सीरियसली, बहुत सारे हमारे जो स्टूडेंट्स हमारे साथी हुआ करते थे, दे यूज टू चेंज देयर द वे दे स्पीक इंग्लिश. लेकिन अब ऐसी ज़रूरत नहीं है. आज हिंदुस्तान में जिस प्रकार से हमें माननीय प्रधानमंत्री जी ने, जो आपने देखा होगा पिछले 8.5 साल में, एक हमारी भारतीय अस्मिता के बारे में, भारतीय स्वाभिमान के बारे में, भारतीय
संस्कृति के बारे में, भारतीय विरासत के बारे में, भारतीय भाषाओं के बारे में जिस प्रकार का हमें एक गौरव का पल दिया है और जो सोच में हमें परिवर्तन लाया है कि हम अगर अपने मूल तक हम वापस हो गए तो बहुत आगे चले जाएंगे। तो मैं इसलिए आपसे, अगर आप लोगों को कोई अगर दुविधा ना हो, अगर किसी को कोई कठिनाई ना हो तो मैं हिंदी में बात करूं, कोई कठिनाई तो नहीं है? नहीं, ठीक है। सो आई टेक योर वर्ड, मैं आपकी कंसेंट से अब आगे मैं हिंदी में ही बात करूंगा, जहाँ जरूरत होगा अंग्रेजी भी प्रयोग कर लेंगे। मेरा अंग्रेजी से कोई दुश्मनी नहीं है, अंग्रेजी आवश्यक है, हम सब जगह हर फोरम पर अंग्रेजी में बात करते हैं जहाँ पर हमें आवश्यक होता है, लिखते पढ़ते सब कुछ है, लेकिन हम बात जहाँ भी हमारे अपने लोगों से बात करनी है तो वो हम हिंदी में ही बात करना चाहेंगे। मैं इसके पहले कि आपको पब्लिक पॉलिसी के बारे में बात करूं, मैं अपने बारे में कुछ आपको बताना चाहता हूं, दैट गिव्स यू अ कॉन्टेक्स्ट। मैं बहुत छोटा सा गांव उत्तर प्रदेश के, पूर्वी उत्तर प्रदेश, अगर आपको वाकिफ होंगे, मऊ, बनारस से करीब 125 किलोमीटर आगे मऊ के एक छोटे से गांव में पैदा हुआ और मेरी पढ़ाई, शुरुआत की पढ़ाई पेड़ के नीचे हुई। पेड़ के नीचे मैंने पढ़ना चालू किया क्योंकि हमारे पूरे स्कूल में, जो हमारा प्राइमरी स्कूल हुआ करता था, उस स्कूल में केवल दो कमरे थे, एक बड़ा कमरा और एक छोटा कमरा, जो बरामदे को घेर करके कमरा बना दिया था। तो बाकी सारे बच्चे अलग अलग पेड़ के, नीम के पेड़ के नीचे, तो कोई आम के पेड़ के नीचे, कोई पीपल के पेड़ के, ऐसे हमारे क्लासेज हुआ करते थे। वहाँ से मैंने अपनी जर्नी शुरू की, बट भगवान ने कुछ रास्ता और ही बना रखा था। तो मैंने बिकेम, वहाँ पे क्लास फाइव करने के बाद क्लास सिक्स, वहीं गांव का इंटर कॉलेज हमारे गांव से कुछ 1.5 किलोमीटर दूर है, वहां पे मैं इंटर कॉलेज में क्लास सिक्स में वहां पढ़ाई की और पहले बार अंग्रेजी सीखना चालू किया क्लास सिक्स में, क्योंकि पहले उस समय हम लोग को अंग्रेजी नहीं पढ़ाई जाती थी, ABCD क्लास सिक्स से स्टार्ट होते थे, बट भगवान ने कुछ और ही रास्ता बना रखा था। सो एक भारत सरकार की स्कॉलरशिप हुआ करती थी, एजुकेशन मिनिस्ट्री की ऑल इंडिया स्कॉलरशिप थी, जिसमें 100 बच्चे को सेलेक्ट हो जाते थे। बड़ा कंपटीशन था, बहुत काफ़ी कॉम्पिटिटिव प्रोसेस था, मुश्किल कंपटीशन हुआ करता था। अगर वो सेलेक्ट हो जाते थे तो उन बच्चों को वो सरकार के बच्चे बन जाते थे, और भगवान की कुछ ऐसी निर्धारित कर रखा था कि मैं सरकार का बच्चा बन गया। जब मैं क्लास 7 में बलिया में, मेरे फादर पोस्टेड थे, साधारण सी सर्विस में हुआ करते थे, उनके साथ में वहाँ पर मैंने इम्तहान दिया स्टेट लेवल पर, पहला इम्तहान स्टेट लेवल का था, उसमें मैं टॉप किया, फर्स्ट रैंक आई, क्योंकि गांव से पढ़ करके भी पहली रैंक आई पूरे उत्तर प्रदेश में। जब ऑल इंडिया टेस्ट पर 5वीं रैंक आई, मुझे ऑल इंडिया 5वीं रैंक आई, और मैं सीधे सीधे गांव से निकल करके कुछ 6-7 महीने में बलिया में पढ़ाऊँगा, सीधा सीधा मैं रांची पहुँच गया। रांची के पागलखाने में नहीं, मतलब पागलखाना होता रांची इज़ ऑल्सो नोन फॉर पागलखाना, अगर आप सोचेंगे पागलखाने में पहुँच गया, वहाँ का जो मेंटल हॉस्पिटल है कांके का, विश्व प्रसिद्ध कांके का मेंटल हॉस्पिटल है, तो मैं रांची पहुंच गया, विकास विद्यालय रांची, और वो एक पब्लिक स्कूल था, बहुत बढ़िया स्कूल था, आज भी अच्छा स्कूल है, बट अलग किस्म का, एक बहुत ही भारतीय संस्कृति से जुड़ा हुआ, बिल्कुल उस हमारी सभ्यता संस्कृति से मिल करके, बिरला जी का उनका बनाया हुआ स्कूल था, बहुत बढ़िया स्कूल है, करीब 150 एकड़ में। आप सोच सकते हो कि सीधे गाँव से निकल करके हम वहाँ पहुँच जाए, जबकि उनको अंग्रेजी कुछ नहीं आती थी। तो वहाँ पढ़ाई किया, वहाँ पढ़ने में ठीक ही ठाक था क्योंकि गांव में अच्छा था, तो वहाँ भी मैंने टॉप किया और वहाँ भी मैंने वहाँ के स्कूल कैप्टन भी रहा। बहुत कुछ काफ़ी परिवर्तन हुआ क्योंकि भारत सरकार बहुत ऐसे बच्चों को बड़ी मदद करती है जो कि इस तरह से बैकग्राउंड से आते हैं, तो उनको पहले उनके अंग्रेजी सिखाने के बारे में थोड़ी एक्स्ट्रा उनको, और एक तरीके से पूरी तरह सरकार के बच्चे हो गए। वहाँ पे इम्तहान देना था तो मुझे लोगों ने कहा कि IIT बहुत अच्छा है, वहाँ देना चाहिए, इंडियन स्कूल ऑफ माइंस बहुत अच्छा है, उसका इम्तहान देना चाहिए, नेशनल साइंस टैलेंट एंड सर्च एग्जामिनेशन होता है वो बहुत अच्छा है, उसको करना चाहिए। हर एक चीज़ बड़े मुश्किल थे, बहुत सारे उस ज़माने में तुम्हारे सारे इम्तहान हुआ करते थे, जैसे कि बिट्स पिलानी था वगैरह वगैरह। तो हमारे साथियों ने बहुत सारे इम्तहान का फॉर्म भरा, मैंने केवल 3 फॉर्म भरा, एक तो नेशनल साइंस टैलेंट सर्च का, दूसरा IIT का, और तीसरा जो है इंडियन स्कूल ऑफ माइंस का, क्योंकि ये कहते थे बेस्ट होता था, और उसके पहले हमारे स्कूल से किसी बच्चे का IIT में हुआ नहीं था, क्योंकि बड़े बड़े वहाँ रिच बच्चे पढ़ते थे, वहाँ सारे के सारे बड़े बड़े बिजनेसमैन, बड़े बड़े पॉलिटिशियंस, बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट जिनके बहुत सारे पैसे वाले होते हैं, उनके बच्चे पढ़ा करते थे। मैंने इम्तहान दिया, पहला इम्तहान मैंने दिया NSTS का,
बलिया में, क्योंकि बलिया में हमारे फादर थे, इसलिए मैं वहाँ जाकर इम्तहान दिया। दूसरा इम्तहान दिया मैंने IIT का। जब फादर ने कहा, तीसरा ISM का इम्तहान लखनऊ में था, मेरे फादर ने कहा तो लखनऊ जाओ, मेरे कोई जानने वाले उनके घर पर ठहर करके इम्तहान दे देना। तो मैंने कहा जाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मेरे दोनों जगह हो जाएंगे। देन आई गॉट सेलेक्टेड इन NSTS एंड आई गॉट सेलेक्टेड इन IIT ऑल्सो। दोनों जगह मेरे सिलेक्शन हो गए। NSTS में 100 बच्चों का सिलेक्शन होता था उस ज़माने में, और हर बच्चे श्योर शॉट साइंटिस्ट बना करते थे, तो उनके लिए सरकार अगर वह सरकार के बच्चे बन जाते थे साइंटिस्ट बनने के लिए, लेकिन साथ में IIT का सिलेक्शन भी हो गया था। तो IIT के सिलेक्शन के बाद मुझे वहाँ जब पूछा काउंसलिंग में कि भाई आप क्या करना, क्या पढ़ना चाहते हो, मैंने कहा इलेक्ट्रॉनिक्स, क्योंकि मैं जब पढ़ता था स्कूल में तो थोड़े थोड़े इलेक्ट्रॉनिक्स वो कुछ कुछ सर्किट वर्किट बना लिया करते थे। तभी मैंने देखा ऐसा कुछ कुछ हम लोग हॉबी में कर लिया करते थे, उससे भी पैसा सरकार देती थी, हमारा कोई घर से नहीं पैसा मिलता था, सारा सरकार हमें पे किया करते थे। तो छोटे छोटे सर्किट थे, इसलिए मैं इलेक्ट्रॉनिक्स वाला पढ़ूंगी। कहाँ पढ़ेंगे, तो हमने कहा BHU में मेरा काउंसलिंग हो रहा था, मैंने कहा यहीं पढ़ूंगा मैं। और BHU में पहले बार इतना बड़ा यूनिवर्सिटी देखा था मैं लाइफ में, क्योंकि मैं गांव वाला था, गांव से निकला सीधे रांची, रांची गांव, इसके बियॉन्ड तो कुछ करता नहीं था। तो BHU इतना बड़ा इंस्टीट्यूट देखा मैंने, इतना कभी देखा ही नहीं था। तो लगा BHU IIT भी IIT है, तो BHU में मैंने एडमिशन ले लिया और इलेक्ट्रॉनिक्स में मेरा हो गया। और आई वॉज द फर्स्ट टॉपर, मैंने हमारा कुछ 300 रैंक था, मुझे ख्याल है 323 रैंक पर हुआ करता था, तो 323 पे आई वॉज द फर्स्ट एमॉन्ग द एंट्री जिन लोगों की हुई थी उसमें BHU IIT में। अच्छी बात है, वहाँ पे पढ़ाई करना चालू की। लेकिन हमारे जो जाने वाले थे उनका हर कोई कोई स्टार्ट ही वहाँ से 850 हुआ करता था, 850-850। मेरे बाद वो अगला जो रैंक था वो 850-850 के नीचे हुआ करते थे, तो सारे कहते तुम यहाँ क्यों आए। आई वॉज फीलिंग बिट एम्बरास कि मैं क्यों आया आखिरकार, क्योंकि मुझे कोई बताने वाला नहीं था, नोबडी टू गाइड मी। तो फिर अगेन भगवान ने कोई एक गेम किया और वहाँ पे एक बहुत बड़ा एजुटेशन हुआ BHU में, और तमाम सारे बच्चे बहुत पिटाई लगी, बहुत सारे बच्चों की पिटाई मेरे आँख के सामने पिटाई लगी। मैंने पिटते हुए देखा बच्चों को, सबसे ज़्यादा पिटाई इंजीनियरिंग के बच्चों को हुई या साइंस के बच्चों को, जो बदमाश बच्चे थे वो सारे भाग लिए। एंड IIT वॉज क्लोज्ड, और BHU वॉज क्लोज साइनेडाई फॉर मोर देन ए मंथ। आई गॉट ए अगेन क्लिक कि लेट मी राइट IIT अगेन, एंड आई रोट IIT अगेन, क्योंकि मुझे लगा कि ये जगह मेरे लिए नहीं है पढ़ने लायक। एंड आई गॉट द रैंक 57 आई बिलीव सेकेंड टाइम एंड आई केम टू IIT कानपुर। दैट इज हाउ आई लैंडेड हियर इन IIT कानपुर। दिस वॉज द ईयर 1978, अदरवाइज आई वुड हैव पास्ड इन 1982, बट आई पास आउट 1983 बिकॉज आई लॉस्ट वन ईयर इन BHU IIT। अब यहाँ पे पढ़ाई कर रहे थे थर्ड ईयर तक, थर्ड ईयर के बाद सबको एक नशा आ जाता है कि अब अमेरिका जाएंगे। मुझे भी नशा थोड़ा थोड़ा, तो नशा हमें भी आ सकता था, ऐसे तो मैं बड़ा सिंपल वो गांव वाला हुआ करता था, पर थोड़ा थोड़ा नशा हमको भी आया। जब सब लोग अमेरिका आ जाएंगे तो हम भी जा सकते, क्योंकि उसके पहले एक नशा आ चुका, मेरी इंग्लैंड में मेरा एडमिशन हो चुका था सारी स्कॉलरशिप, लेकिन मैं नहीं गया था IIT के नाते नहीं गया था। तो देन आई वॉज बिट कन्फ्यूज, वेरी वेल कन्फ्यूज, नॉट बिट कन्फ्यूज, आई टोटली कन्फ्यूज कि मुझे करना क्या होगा लाइफ में, लाइफ में मुझे क्या बनना है। आई वॉज मीटिंग माई प्रोफेसर्स, बस प्रोफेसर जो कि पढ़ने वाले बच्चे अच्छे होते, मैं बता दूँ आई पास आउट विथ 10.0 CPI हियर। तो यहाँ पे जब मैं अपने जब मैं अपने प्रोफेसर्स लोगों के साथ बातचीत करने के लिए भी हम करना क्या है, मैं क्या करूँ जिससे कि मुझे लाइफ में कुछ एक सेटिस्फेक्शन मिले, तो आई मेट वेरियस प्रोफेसर्स, आई डोंट वॉन्ट टू नेम देम, लेकिन ज़्यादातर लोगों ने कहा कि बच्चा तुम इतने पढ़ने में अच्छे हो, योर प्लेस इज इन अमेरिका, यू विल गेट द राइट अपॉर्चुनिटीज इन अमेरिका, यू विल राइज, यू विल डू ग्रेट वर्क, यू विल मेक नेम एंड डू दिस दैट, सारा सारा काम किया। बट समहाउ आई वॉज नॉट, जैसे होता है कि आप खाना खाइए लेकिन लग रहा है कि असली खाना तो भी खाने को नहीं मिला, या अगर पानी पी रहे हैं तो भी हमारा मन नहीं भरा, ऐसा लगता है कभी कभी आपको ऐसी फीलिंग होती है। तो मुझे मैं नहीं बल्कि हमारे साथ दो लोग थे, मेरे साथ एक पांडे अजय भूषण प्रसाद हुआ करते थे मेरे क्लासमेट, जो कि हु रिटायर्ड एज ए सेक्रेटरी रेवेन्यू गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, अभी भारत सरकार का एक प्रोजेक्ट है
फाइनेंस के बारे में प्रोजेक्ट है, उसके अभी वो हेड कर रहे हैं, चेयरिंग दैट प्रोजेक्ट। वो हमसे 2 साल पहले रिटायर करे बिकॉज ही केम लेट इन द सर्विस, बट हम दोनों एक ही बैच के हैं। हम जहाँ भी जाते थे हम दोनों जाते थे, वी आर सो क्लोज फ्रेंड्स। तो एक आंसर मुझे जाकर के लगा कि अरे आई हिट द राइट स्पॉट, जैसे कि भगवान बुद्धा को हुआ कि अब हमें तो इनलाइटनमेंट मिल गया, तो हमें भी लगा कि इनलाइटनमेंट मिल गया। व्हेन आई मेट विद प्रोफेसर राजा रमन, आई डोंट नो एनी ऑफ यू नो प्रोफेसर राजा रमन, ही इज कंसिडर्ड फादर ऑफ कंप्यूटर्स इन इंडिया, हिंदुस्तान में कंप्यूटर को लाने वाले प्रोफेसर राजा रमन है। उनका नाम इतने रिस्पेक्ट के साथ लिया था, आज की डेट में ही मस्ट बी अराउंड 90 ईयर ओल्ड। और अभी भी जब भी मैं बैंगलोर जाता हूँ जरूर उनके घर जाता हूँ, और उनका और शांता आंटी जो उनकी जो वाइफ हैं, जो कि यहाँ पे हमारे डीन ऑफ स्टूडेंट डोसा साहब के यहाँ वो सारी काउंसलिंग किया करती थी, सी वॉज हेड ऑफ द काउंसलिंग, उनका दोनों का चरण स्पर्श करने में जरूर जाता हूँ। विदाउ सो क्लोज, उनका उनका बेटा था, इट वॉज अडॉप्टेड सन, वो मेरा क्लासमेट भी था, कंप्यूटर साइंस से उसने किया, उनका बच्चा जो था, दे डोंट हैड अ चाइल्ड, बट उनका एक बच्चा था जो कि मेरे साथ ही मेरा क्लासमेट था, वॉज कंप्यूटर साइंस। प्रोफेसर राजा रमन आस्ट में आखिरकार तुम करना क्या चाहते हो। जब हमने पूछा सर हम बड़े कन्फ्यूज हैं कि मैंने GRE दें, GMAT दें, कि हम TOEFL दें, कि अब हम आगे के लिए क्या करें, कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या करें, सब बच्चे लोग लगे हुए हैं, सब GRE, अब सबकी टंग ट्विस्टिंग चालू हो गई है, तो हम लोग भी टंग ट्विस्टिंग करें या कुछ और करें। ही मेड गिव ए काउंटर क्वेश्चन, तुम क्या करना चाहते हो लाइफ में। हमने कहा यही तो मालूम नहीं है सर, भी करना क्या चाहते, अगर ये मालूम होता तो हम आपको पूछने नहीं आते। आज फर्दर काउंटर क्वेश्चन, तुम किसके लिए करना चाहते हो, किसके लिए आगे का लाइफ कहाँ क्या करना चाहते हो। हमने कहा था अपने परिवार के लिए, मेरा बहुत लंबा चौड़ा परिवार है, मैं परिवार का सबसे बड़ा हूँ, मैं चाहता हूँ कि परिवार को मैं आगे बढ़ाऊँ, जैसे मैं बढ़ाऊँ हमारा परिवार भी आगे बढ़े। तो उन्होंने एक बड़ा सिंपल सा फॉर्मुलेशन दिया, कहा कि तुम अभी, तुमको और लोगों ने कहा सुझाव दिया, उनका सबने कहा कि अमेरिका जाओ, तुम्हारा यू आर द फिटेस्ट कैंडिडेट फॉर अमेरिका, तुमको जो हिंदुस्तान की जो दुनिया की बेस्ट यूनिवर्सिटी होगी, चाहे वो MIT हो, उस ज़माने में MIT और का बड़ा नाम हुआ करता, तुम्हें MIT में एडमिशन मिल जाएगा, स्कॉलरशिप मिल जाएगी, सब कुछ हो जाएगा, लेकिन बोले तुमको वो जगह, हमने कहा लोग यही कह रहे हैं करने, तो हमने कहा सर वो बोले कि वो तुम्हारा जगह नहीं, यू स्टे बैक और तुम अपने देश के लिए काम करो, तुम्हें बहुत मौके मिलेंगे दुनिया घूमने के, बहुत सारे मौके मिलेंगे। अगर तुम अमेरिका चले गए अगर तुमको, तुम्हारा एडमिशन तो हो जाएगा, उसमें मुझे कोई शक नहीं है, और तुम वहाँ जाके बहुत अच्छा भी करोगे, कोई शक नहीं है, बट ही गेव ए फॉर्मूला, यू विल गेट इन टू द N+1 सिंड्रोम। हैव यू हर्ड अबाउट N+1 सिंड्रोम? नहीं सुना आपने? मैंने भी पहले बार सुना था प्रोफेसर राजा रमन के हाथ से, वो कंप्यूटर वाले थे, कंप्यूटर की भाषा बोला करते थे, और अभी भी मैं जाता हूँ उस प्यार से कंप्यूटर की भाषा, आप इस एज में भी, ही इज़ ए प्रोफेसर एमेरिटस इन IIC बैंगलोर, यहाँ से वो शिफ्ट छोड़ के IIC बैंगलोर, उनका अलग से चैम्बर है, अलग से जब भी मैं जाता हूँ हर बार वो मुझे कुछ किताबें दिखाते कि अपने ये लिखा, ये नया चीज़ काम किया है। उन्होंने कहा यू विल गेट इन टू द N+1 सिंड्रोम। N+1 सिंड्रोम मीन्स वेन एवर यू डिसाइड टू कम बैक टू इंडिया यू विल थिंक लेट मी डू इट नेक्स्ट ईयर। हाउ? से पहले तो आपको ये लगेगा कि हम इतना बढ़िया इन्वायरमेंट है काम करने का, वो इन्वायरमेंट हमको हिंदुस्तान में नहीं मिलेगा, तो एक साल और कुछ काम कर लें, कुछ और नया चीज़ पैदा कर लें। देन यू विल गेट मैरिड मे बी टू एन इंडियन देयर, और मे बी टू एन इंडियन हियर, और मे बी टू नॉन इंडियन देयर, समथिंग यू विल गेट मैरिड, तो योर स्पाउस विल ऑलवेज से नॉट, दिस इज नॉट द राइट टाइम, मे बी लेट्स डू इट नेक्स्ट ईयर, तब तक तुम्हारे बच्चे हो जाएंगे, और बच्चों को लगेगा कि वॉट इज सिट, वॉट सिट इंडिया, ये तो कुछ यहाँ रहने लायक नहीं है, तो दे विल ऑलवेज से कि भाई यहाँ पे तो एजुकेशन अच्छा है, यहाँ का लाइफ अच्छा है, यहाँ का वो अच्छा है, ये अच्छा है, तो यू विल नेवर कम बैक टू इंडिया, एंड इफ यू आर हियर देन यू विल डू योर बेस्ट नॉट ओनली फॉर द कंट्री बट ऑल्सो डू योर बेस्ट फॉर योर फैमिली, फॉर एवरीबडी ऑल अराउंड यू। तो डेट इन, डोंट गेट इन टू द ट्रैप ऑफ N+1 सिंड्रोम, योर प्लेस इज राइट हियर इन इंडिया। हमने कहा सर इंडिया में क्या करना है, मुझे ये भी समझ में नहीं आता कि क्या करें, हम इंजीनियर बनेंगे, छोटे मोटे किसी कंपनी में इंजीनियर हो जाएंगे तो उतने से मन नहीं भरेगा। तो बोले जहाँ जाओ जहाँ तुमको मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज मिले,
मैंने कहा कुछ लोग कहते हैं सिविल सर्विसेज में यहाँ पे एक सुधीर व्यास हुआ करते थे फॉरेन सर्विस 1978 ही टॉप्ड आईआईटी ही टॉप्ड आईएएस एग्जामिनेशन सुधीर व्यास रिटायर्ड एज एम्बेसडर अभी कहाँ है मुझे मालूम नहीं बट आई हैड कॉन्टैक्ट विद हिम तो उससे बहुत लोग इंस्पायर हो गए जब से सुधीर व्यास टॉप किया और उनका फोटो जो है सीएसआर मैगजीन में टॉप पेज पे आया तो तब से वो बड़े लोग उनको इंस्पिरेशन उनसे लेते थे और उसके बाद भी कुछ एक एक दो दो लोग लेते रहे वो आगे बढ़ते रहे हमने कहा सर आईएएस तो बोले कि अगर आईएएस कर सकते तो बहुत अच्छी बात है करोगे तो यू विल गेट एन अपॉर्चुनिटी टू पुश व्हाट यू आर डूइंग हियर इसको और तुम आगे पुश करोगे बहुत सारा चीज़ तुम कर सकते हो योर अपॉर्चुनिटीज बिकम अनलिमिटेड एंड देन यू विल हैव सो मेनी ट्रिप्स अब्रॉड एंड लेट मी थैंक यू व्हाट ही सेड वॉज एब्सोल्युटली राइट अभी लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि क्यों आप आईएएस में आए आईआईटी एजुकेशन में इतना आपने पढ़ाई की इतना सारा लोगों का पब्लिक मनी खर्च किया इतनी सारी आपने किया सारा बर्बाद कर दिया आईएएस बनकर थे दैट इंस्पिरेशन फ्रॉम प्रोफेसर राजा रमन आई फील दैट आई हैव कंट्रीब्यूटेड सो मच क्योंकि अगर मैं वहाँ जाता तो शायद कुछ ऐसे डिफेंस इक्विपमेंट बनाता जो हमारे हिंदुस्तान के खिलाफ यूज़ होता ऐसे सेटेलाइट की चीज़ें बनाता जो कि हमारे हिंदुस्तान के खिलाफ यूज़ होता ऐसी चीज़ें मैं किया होता जो कि हिंदुस्तान या हिंदुस्तानियों के खिलाफ प्रयोग में आते लेकिन यहाँ रह कर के हम ऐसी चीज़ों को कर रहे हैं जो कि चीज़ें हमें हर वक्त प्राउड फील करती हैं कि हमने ये किया वो किया ऐसे किया इस तरह से किया फील अचीविंग दिस आई एम नॉट शेयरिंग विद यू बिकॉज आई डोंट वॉन्ट यू टू बिकम ये कि आप आईएएस बनो और ये करो ऐसा नहीं आई रियली फेल्ट प्राउड टूडे आज मुझे बहुत अच्छा लगा अभी हाल में प्रोफेसर करंदीकर साहब के साथ लास्ट वीक आई वॉज इन नोएडा और आईआईटी कानपुर का जो मैंने सेंटर ऑफ एक्सेलेंस वहाँ पे देखा वहाँ के स्टार्टअप देखा मेरा कॉन्सेप्ट बदल गया आईआईटी के बारे में आईआईटी कानपुर ने इतना सारा इतनी सारी अपफ्रंट टेक्नोलॉजी में इतने सारे काम कर रहे हैं विच इज़ गोइंग टू चेंज द फेस ऑफ दिस कंट्री इस कंट्री को आपने आपने कितने लोगों ने प्रधानमंत्री जी की स्पीच सुनी है 15 अगस्त 2022 वाली हाउ मेनी ऑफ यू हैव हर्ड इन फुल्ली वेरी नाइस सो यू ऑल डिजर्व टू बी पार्ट ऑफ द पब्लिक पॉलिसी अगर आप जिसने नहीं सुनी है मैं भी कहूँगा कि आपको यूट्यूब पर उपलब्ध है प्लीज़ जस्ट स्पेयर 1.5 आवर 1.5 घंटा आप अपना निकालिए तो 1.5 घंटे के आसपास 1.5 से 1.75 घंटे की स्पीच है बट इट इज़ वर्थ आई मीन लाइक यू रीड नॉवेल्स यू रीड वेरियस थिंग्स ऐसे आप जब स्पीच को सुनेंगे तो आपको लगेगा कि दिस इज ए पॉलिसी स्टेटमेंट फॉर नेक्स्ट 25 ईयर्स हाउ दिस कंट्री इज गोइंग टू चेंज ये देश कैसे बदलने जा रहा है उसके बारे में उन्होंने उद्घोष किया है लाल किले के प्राचीर से जहाँ से राष्ट्रपति हमारे प्रधानमंत्री संबोधन करते हैं पूरे देश को एक देश के इतने महत्वपूर्ण नागरिक के रूप में जो कि आपको मौका मिला आईआईटी जैसे संस्थान जो कि देश का सबसे ज़्यादा प्रतिष्ठित संस्थान है वहाँ का एक स्टूडेंट बनने के लिए वो जो गौरव मिला है यू मस्ट हियर प्राइम मिनिस्टर जब आप पढ़ेंगे सुनेंगे तो उससे आपको लगेगा कि आपकी और ऊर्जा बढ़ जाएगी कि क्या हमारा देश बनने वाला है कैसे बनने जा रहा है कौन बनाने जा रहा उसके लिए आप लोग जिम्मेदार होंगे आप करोगे तो यू विल फाइंड योर रिस्पॉन्सिबिलिटीज बिकम इमेंस इतनी सारी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाएगी इतनी सारी जिम्मेदारियां आपकी बढ़ जाएंगी और आपके सोच में परिवर्तन होगा सो आई इन्वाइट यू टू काइंडली इफ यू हैव नॉट हर्ड इट प्लीज डू हियर इट उसमें उन्होंने बात की 15 अगस्त 2022 को कि हमारे देश की अमृत बेला का प्रभात है आज अमृत काल की कहा उन्होंने कि वी हैव सेलिब्रेटेड 75th ईयर ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस अपने देश की आज़ादी का 75 साल हमने अभी मनाया है पूरा देश ने मनाया है लेकिन हमारी नज़र जब देश की आज़ादी का 100 साल मना रहे होंगे 15 अगस्त 2047 को उस पर होनी चाहिए हम कहाँ पे होंगे क्या होंगे कैसे होंगे 2047 में उन्होंने इस बात का उद्घोष किया उन्होंने संकल्प लिया कि हमारा देश एक विकसित देश होगा डेवलप्ड नेशन होंगे हम डेवलप्ड नेशन हम जब छोटे बच्चे थे पढ़ते थे तब भी हम बात करते थे हिंदुस्तान डेवलपिंग कंट्री बड़े हुए ग्रेजुएट किए तब भी डेवलपिंग कंट्री है नौकरी में आए 3 डिकेट अभी मेरी 39 साल की सर्विस हो रही है इट्स ए म्यूजिक टू माई ईयर्स कि हमारे देश के प्रधानमंत्री संकल्प ले रहे हैं कि हमारा देश एक विकसित देश होगा 2047 में बच्चों आप सारे लोग उसके साक्षी बनोगे
अगर भगवान ने हमें उम्र दिया तो मैं भी शायद साक्षी बनूँ, मुझे मालूम नहीं, ये सब तो ईश्वर की, मैंने कहा ईश्वर का विधान है, कब कहाँ किससे क्या कराना चाहता है, कैसे कराना चाहता है उसको मालूम है, हमें नहीं मालूम है। हमें तो हर दिन अपना बेस्ट करने का है। लेकिन आप इस एज में, आप सारे के सारे जो पैन आईआईटी के सारे जो बच्चे डिजिटली जुड़े हुए हैं या फिजिकली जुड़े हुए हैं, आप सारे के सारे साक्षी हो गए 15 अगस्त 2047 को हमारा देश कैसा होगा। लेट मी टेल यू, इसके लिए उन्होंने इस बात की, पंच प्राण की बात की, पंच प्राण, वो पंच प्राण जो कि इस देश को विकसित देश बनाने के लिए आवश्यक होगा। मैं अभी उसका विश्लेषण इसलिए नहीं करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ आप खुद सुने, खुद सुने और खुद सुन करके आप इसको जो है आप उसके बारे में मनन करें, विचार करें और देखें उस पंच प्राण में आप कहाँ जुड़ेंगे, क्योंकि आपका उसमें बहुत बड़ा रोल होगा। उन्होंने बात की कि हमारे एक देश के प्रधानमंत्री हुए थे लाल बहादुर शास्त्री जी, जब हमारा देश बड़ी एक कठिनाइयों से गुजर रहा था, हमारे सामने फूड सिक्योरिटी मेजर चैलेंज हुआ करता था, डिफेंस वॉज ए मेजर चैलेंज, और उन्होंने एक नारा दिया, शायद आप सबको याद होगा, जय जवान जय किसान का नारा दिया, सैल्यूट टू आवर फार्मर्स एंड सैल्यूट टू आवर सोल्जर्स, ये उन्होंने नारा दिया ताकि हम उनको इस स्थान पे ले जाएं, उस पेडेस्टल पे रखें जिससे हमारे देश को फूड सिक्योरिटी मिले और हमारे देश का डिफेंस भी महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त हो, क्योंकि हम लोग लूज कर चुके थे 1962 का वॉर, जो इंडिया चाइना का वॉर हुआ था, उस वॉर में हम बुरी तरीके से लॉस कर चुके थे, हमारा एक मेजर टेरिटरी हमको उनको सरेंडर करना पड़ा था। मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि जब आपके जैसे मैं था, मैं भी बहुत पढ़ा करता था, आपके जैसे जब हुआ होता था मैं काफ़ी पढ़ा करता था, और मैं समझता हूँ आप भी पढ़ते होंगे, क्योंकि मेरी अपेक्षा है कि समय के साथ स्थितियाँ नहीं बदलती, बच्चे उतने आईआईटी वाले बच्चे पढ़े बगैर काम नहीं करता, उनका काम नहीं चलता, पढ़ेंगे आप, पढ़िए 1962 के वार के बारे में। एक दूसरा उसके बाद परिवर्तन हुआ, जब हमारे देश के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी आए, अटल बिहारी वाजपेयी जी को इस देश का इंफ्रास्ट्रक्चर बदलने के लिए एक ऐसे प्रधानमंत्री के रूप में हम याद करते हैं कि पूरे देश की इंफ्रास्ट्रक्चर को चेंज कर दिया, जो आपका गोल्डन क्वाड्रिलेटरल की उन्होंने संकल्पना की, जो उन्होंने एयरपोर्ट्स को परिवर्तन करने की संकल्पना ली, जो उन्होंने हमारे पोर्ट्स को परिवर्तन करने की संकल्पना ली, पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर बदलने के साथ ही साथ पहले बार उन्होंने पूरे शिद्दत के साथ एक हमारा जो पहला न्यूक्लियर टेस्ट हुआ था इंदिरा जी ने कराया था, हमारे उस देश के प्रधानमंत्री जिसको हम लोग जानते हैं कि एक बहुत ही पावरफुल लेडी प्राइम मिनिस्टर हुआ करती थी, लेकिन अगला जो हमारा जो पोखरण का जो हमारा जो हुआ एक्सप्लोजन हुआ जिसमें हमने इसका टेस्ट किया था, पूरी दुनिया को हवा तक नहीं लगी, हवा तक नहीं लगी कि हम लोग ये करने जा रहे हैं, और उसके साथ ही साथ सेकंड भी किया, जब पहला तो हमने ये आगाज़ किया और ये दूसरा फिर से हमने रिपीट किया तब भी किसी को पता नहीं लगा, तब जबकि दुनिया की इतनी सारी सैटेलाइट, इतनी सारी चीज़ें, एवरीबडी इज वॉचिंग यू, एंड दैट इज द पावर ऑफ साइंस, दैट्स द पावर ऑफ साइंस, ये विज्ञान की वो ताकत थी जिसका प्रयोग किया हमारे अटल बिहारी वाजपेयी ने, पूरी दुनिया ने कह दिया, बहुत सारे लोगों ने कहा कि हम हिंदुस्तान से संबंध ही रखेंगे, सेंक्शन करेंगे, उन्होंने कहा इंडिया इज ए बिगेस्ट मार्केट फॉर द होल वर्ल्ड, आप बच कैसे सकते हो हिंदुस्तान के, अगर हमारी ताकत हमारे कंज्यूमर्स हैं, हमारे लोग हैं, एवरीबडी हैज़ टू बाउ डाउन, ही हैज़ यूज द पावर ऑफ साइंस, और उस पावर ऑफ साइंस के लिए उन्होंने एक शब्द जोड़ा, जय जवान जय किसान जय विज्ञान, जो तीसरा डायमेंशन दिया कि साइंस को सैल्यूट टू द साइंस, एंड इसका आपने एक नजारा देखा जो कोविड की एक त्रासदी आई अभी हाल में, कोविड-19 2020 फरवरी-मार्च, प्लीज टेक योरसेल्फ बैक, आप लोग, भगवान ने आपको चैतन्य बनाया है, बहुत बड़ा ज्ञान दिया है, आप अपने आप को पीछे ले जा करके देखिए, पूरे दुनिया में त्राहिमाम मचा हुआ था, द होल वर्ल्ड वॉज कंप्लीटली फीलिंग डिवास्टेटेड, इकॉनमी वॉज गेटिंग डिवास्टेटेड, हेल्थ सिस्टम्स वर गेटिंग डिवास्टेटेड, जो हालत थी उसमें हमारी, जो कोविड के दौरान कोविड का फेज पहला रहा हो, झोंका रहा हो, दूसरा रहा हो, तीसरा रहा हो, थिंग्स वर सो बैड, पीपल वर फीलिंग हेल्पलेस, पीपल हैड प्रेडिक्टेड दैट इंडिया इज गोइंग टू लूज करोड़्स, बड़े बड़े साइंटिस्ट, बड़ी बड़ी, आपने मुझे नाम बताने की जरूरत नहीं है, उन्होंने ऐसे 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 प्रेडिक्शन किए थे कि यहाँ पे तो एक
पूरा का पूरा महम हो जाएगा. सी हाउ वी हैंडल्ड. थैंक्स टू आवर डॉक्टर्स, थैंक्स टू आवर साइंटिस्ट, थैंक्स टू आवर इंजीनियर्स. जिस प्रकार से देश ने हैंडल किया, इट बिकेम एन एग्जाम्पल फॉर द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. टूडे इन उत्तर प्रदेश वी हैव डन मोर देन ऑलमोस्ट क्लोज टू 40 crore वैक्सीनेशन, कोविड वैक्सीनेशन. 40 crores, दैट लुक्स सो ह्यूज. देश में 200 crore से ज़्यादा वैक्सीनेशन हो चुके हैं, और वो कैसा वैक्सीनेशन? मेड इन इंडिया. द वर्ल्ड हैड वर्ल्ड जब पूरा का पूरी दुनिया की पूरी इकोनॉमी खत्म हो रही थी, आज भी वो रिकवर नहीं कर पाए. और प्राइम मिनिस्टर हैड दैट कमिटमेंट कि उन्होंने एक नया संकल्प लिया, आत्मनिर्भर भारत का संकल्प लिया, सेल्फ डिपेंडेंट इंडिया, आत्मनिर्भर भारत. वी विल क्रिएट एवरीथिंग, हमारी जो जरूरत है हर चीज़ को हम पूरा करेंगे. और उसके बाद उन्होंने कहा, पहले तो कहा कि हमको जो है हर चीज़ को हमको लोकली प्रोड्यूस करना है, देन लोकल टू ग्लोबल, हम दुनिया को देंगे. ड्यूरिंग कोविड वी हैड प्रोवाइडेड ऑल दीज थिंग्स, सो मेनी थिंग्स टू द होल वर्ल्ड. इनफैक्ट इंडिया का स्टेटस बढ़ गया कोविड में, पूरे दुनिया के सामने द वे वी हैंडल कोविड, दैट इज पब्लिक पॉलिसी. दैट्स ए पब्लिक पॉलिसी स्टेटमेंट बाय द ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, द वे वी हैंडल इट. पब्लिक को जिस प्रकार से इस क्राइसिस को हैंडल किया गया, इट्स एन एग्जाम्पल, इट इज समथिंग विच द होल वर्ल्ड सब ने अप्रिशिएट किया, हर फोरम पे अप्रिशिएट किया. और अभी जब 15 अगस्त 2022 को प्रधानमंत्री जी ने जो अपना भाषण दिया पूरे देश को, उसमें उन्होंने चौथा डायमेंशन जोड़ा, जय जवान जय किसान जय विज्ञान जय अनुसंधान. दैट इट इज नॉट ओनली द साइंस बट द इनोवेशंस अराउंड द साइंस, द टेक्नोलॉजी अराउंड द साइंस इज अ सल्यूटेशन टू ऑल द ऑल द ब्राइट इंजीनियर्स हु आर इन फ्रंट ऑफ मी. नॉट लाइक मी हु इज नो मोर एन इंजीनियर, आई एम एन एडमिनिस्ट्रेटर. आई मैनेज दोज हु आर प्रोवाइडिंग. अभी आई फेल्ट सो ग्रेट सीइंग दिस इन नोएडा, एंड अभी मैं अभी पिछले 2 घंटे से आपके इंस्टीट्यूट में मैं घूम करके देख रहा हूँ. दैट इज जय अनुसंधान. सैल्यूट टू ऑल द नॉलेज पावर विच इज कन्वर्टिंग, मेकिंग लाइफ सिंपलर. आफ्टर ऑल साइंस और इंजीनियरिंग किस बात के लिए है? दिस इज टू ब्रिंग ईज इन लाइफ ऑफ द पीपल, दिस इज टू ब्रिंग ईज ऑफ डूइंग थिंग्स. जो भी हम काम कर रहे हैं उसको हमको बिल्कुल आसान कर दें. When we have the drone technology, when we have this artificial, हमें इतनी अच्छी चीज़ें सारा का सारा भी मैं देख करके आ रहा हूँ कि कैसे आप नॉन इन्वेसिव टेक्नोलॉजी के माध्यम से सारे डायग्नोस्टिक कर सकते हो. यू डोंट हैव टू इंजेक्ट एनीथिंग, यू जस्ट गेट यूज द पावर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड मशीन लर्निंग. आप कैसे पूरी की पूरी चीज़ को परिवर्तन कर सकते हो? वॉज दिस पॉसिबल अर्लियर? द थिंग्स विच आर डन, दे आर थिंग्स विच आर डन इन द नॉर्मल कोर्स, बिजनेस एज यूजल, बिजनेस एज यूजल. जब चीज़ें जैसे हो रही हैं वैसे होने दे तो होती रहेंगी. लेकिन ए पब्लिक पॉलिसी ऑफ स्टार्टअप इंडिया, मेक इन इंडिया, आत्मनिर्भर भारत हैज गिवन ए स्ट्रेंथ टू आवर साइंटिस्ट और इंजीनियर्स टू कम आउट विथ सो मेनी सोल्यूशंस which is not only going to make the life of the people of India simpler, easier, healthier, happier, but also going to turn this for the whole world. We will become from the importer to the exporter country. We'll export these technology. What you are doing here in IIT lab today, don't know the power of this technology. I felt so happy there in Noida, jab maine dekha ki wahan pe लिथियम बैटरी को लेकर के हम इतना स्ट्रगल कर रहे हैं. नाउ आर ब्राइट स्टूडेंट्स फ्रॉम IIT कानपुर, सम स्टार्टअप फ्रॉम IIT कानपुर हु आर वर्किंग देयर, दे आर कमिंग विद द टेक्नोलॉजी विच इज गोइंग टू बी कंप्लीटली टू चेंज द होल पैराडाइम. द वे वी थिंक, द वे वी डू इज गोइंग टू चेंज. दैट इज पॉसिबल थ्रू द पब्लिक पॉलिसी. टूडे द होल गवर्नमेंट अंडर द प्राइम मिनिस्टर मोदी has started thinking on a different line altogether. वो अलग तरीके से देखना चालू कर दिया, और अलग तरीके से देख करके पूरा पब्लिक पॉलिसी पैराडाइम चेंज किया. वट इज पब्लिक पॉलिसी? आप जानना चाहेंगे पब्लिक पॉलिसी क्या है?
Well, let me ask you, what is your understanding? Let me ask a couple of students who can answer this. Any of you, can you raise your hand? What is public policy? I mean, rather than my talking, let me also interact with you. Yes, any of you kindly raise your hand because you are all public policy people. Can somebody raise? Yes, please go ahead, introduce yourself and say, can you use the mic so that everybody can hear? Hello, I'm Sahil Tomar. Yes. Public policy is the formulation of events, how we will do things and how things should be in order to achieve a specific goal. How policies and also laws help in this to achieve certain goals. Okay. Can somebody also make an address? Yes, very good. Can you pass on the mic there? Sir, I am Sunny. Public policy. No, your full name? Sunny Kumar Babai. Sir, Sunny Kumar Babai. Okay. So, what we understand, what personally I understand by public policy term is like we actually used to make certain policy or draft in which we integrate the technology or whatever we understand, the law, technology, and whatever domain we know, what we could do the best in the favor of 360 degree benefit for the public public janta or for the concerned authority for which we are drafting that drafting that policy. So okay, thank you. Can I ask one of the ladies? They are silent. I mean, one of the ladies can raise your hand. I can see few of them. Can somebody make an attempt? Yes, please. Yeah, go ahead. Introduce yourself and yes, you sir, can stand and speak. Can you stand and speak? Yeah. Sir, my name is Vijaya Mishra. So, I will define public policy as the... Which year are you in? Sir, I am PhD Y20. Okay. So, I will define public policy as laws, regulations, government schemes and all the programs that are implemented to make governance better. Very good. Can I get one more lady anywhere from this side or that side? Yes, very good. She is a PhD student. I mean, I am very happy to see PhD student with the... और बीटेक स्टूडेंट्स, हम तो उन्हें फुद्दा कहा करते थे जब हम पढ़ते थे और उनसे दूर रहा करते थे. नॉर्मली देवर ए क्लास ए पार्ट. आई डोंट नो वेदर यू कॉल इट स्टिल, क्योंकि यहाँ आईआईटी की लैंग्वेज बहुत सारी हमारी कुछ लैंग्वेज हुआ करती थी, तो वो लैंग्वेज में आई डोंट नो स्टिल कॉल फुद्दा एंड फुद्दा लोगों से हम हमेशा दूर रहा करते थे. बट आई एम वेरी हैप्पी टू सी दैट इट्स ए पार्ट ऑफ द कन्वर्सेशन. वेरी गुड, थैंक यू विजय. एंड दैट वॉज ओनली इन अ लाइटर टोन, आई मीन नॉट टू हर्ट यू. यस, गो अहेड. मेरा नाम राधिका पटेल है, मैं एरोस्पेस डिपार्टमेंट से हूँ और मैं जो समझती हूँ क्या कर रहे हैं एरोस्पेस डिपार्टमेंट से, मेरा मास्टर्स चल रहा है. मास्टर्स चल रहा है, वेरी गुड. मैं जो समझती हूँ पब्लिक पॉलिसी से, ये कुछ रूल्स और लॉज होते हैं जो पब्लिक के फेवर में होते हैं और पब्लिक के मतलब पब्लिक में जो भी डेवलपमेंट्स होने हैं, जो एक पर्टिकुलर गोल के लिए हम कुछ लॉज बनाते हैं, सो उसको लाइक फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द पब्लिक. थैंक यू. लेट मी पैराफ्रेज दिस क्वेश्चन इन अ डिफरेंट फॉर्मेट. मैं एक अलग तरीके से, आप बैठ लीजिए. थैंक यू. देयर इज ए पब्लिक गुड एंड ए प्राइवेट गुड. हैव यू हर्ड अबाउट द पब्लिक गुड एंड प्राइवेट गुड? कैन समबडी रेज योर हैंड एंड एक्सप्लेन टू मी व्हाट इज अ पब्लिक गुड एंड अ प्राइवेट गुड? यस प्लीज, प्लीज पास इट ऑन. And one more lady who is doing a B.Tech. I mean, we had a PhD, we had a Master's, so some B.Tech lady, I mean, let me also, he has raised the hand first, let me get his perspective and then I will ask one lady. So who is this one? Otherwise, I will just raise my point and then with my pointer, I will ask you to this point. Sir, myself Girish Chandra Pandey. Girish Chandra Pandey? Yes, sir. I am currently working in the Namami Gange mission from Ministry of Water Resources. Sir, public goods and private goods, these are the two type of goods. Public goods are which are available by the government for the betterment of the society, and the private good which is by the people of the society, which is only used for their own purpose. So good. That is the difference between. Very good. So that brings the policy clearer. Yes. Yeah. Who is this lady who is going to volunteer? Young B.Tech student, any of the, or there is no B.Tech student here? B.Tech or B.Sc or M.Sc. Yes, here is. Yes, one. Very good. Very good. Yes. My name is Zoya Manzar. And I would like to
You are doing what? I am a civil engineer student in BTech second year. Very good. Public good is जो सब सारे publics के लिए use हो सके. Like सारे goods होते हैं कुछ normal public जिसे use करके मतलब उसे ये कर सके. But private is जो एक मतलब खुद के लिए एक use कर सके. Like हम लोग जो policy बनाते हैं. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया. Thank you. थैंक यू. आप लेट मी थैंक ऑल ऑफ यू जिसने रिस्पॉन्ड किया. कैन वी एक्नॉलेज देम? सो थैंक यू. आई एक्नॉलेज ऑल ऑफ यू हु रेज हैंड एंड आई नो दैट और भी बहुत सारे लोग रिस्पॉन्ड करना चाह रहे थे. बिकॉज ऑफ पॉसिटी ऑफ टाइम आई वोंट बी एबल टू उनके मैं नहीं उनके बात सुनना चाहूँगा. छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ. आप सड़क देखते हो, आप कोई सड़क देखते हो, जैसे कि आपने देखा हम जब यहाँ पे आए तो उसको मैं पूरी रोड लेकर के आईआईटी कानपुर तक आया. दैट्स अ रोड. और वहाँ पे आपने मेट्रो देखा होगा, मेट्रो लेकर के आ सकते हैं. एक तो वो हुआ. और जब हम आईआईटी कानपुर के अंदर घुस करके जब हम इसके अंदर आए तब पब्लिक गुड इज द मेन रोड. जब मैं अंदर आया तो इज़ ए प्राइवेट गुड ऑफ आईआईटी कानपुर. इट इज़ नॉट ए पब्लिक गुड, इट्स ए प्राइवेट गुड. या आपका जो मेन रोड से आपने घर पर जाने के लिए रास्ता बना लिया, दैट्स अ प्राइवेट गुड. या आपने स्वच्छ भारत मिशन का नाम सुना है? कितने लोगों ने नाम सुना है? वेरी गुड. सो यू आर ऑल वेरी इंटेलिजेंट पीपल. आप बहुत सारे लोग पढ़ते रहते हो. मे बी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो, इसलिए हम जब थर्ड ईयर के बाद तय कर लिए तो हम भी पढ़ने लग गए थे, बार बार पढ़ने लग गए थे. चलो तो दिस इज स्वच्छ भारत मिशन. जैसे कि स्वच्छ भारत मिशन इज़ अ पब्लिक गुड, इट इज़ taking the hygiene and sanitation of the whole country, chahe water ka ho, chahe solid waste ka ho, ya hamara fecal ke bare mein ho, jo bhi sab cheez ho, public good hai. But hum jab ghar mein apna toilet banate hain to that's not a public good, it's a private good. So public good ke liye public policy banayi jati hai, the policy which will impact people at large. Logon ke life ko pura pura utna farak padega. Aur private good wo hua jo ki hamare अपने लिए, जैसे कि पहले भी स्टार्टअप होते थे, ऐसा नहीं कि स्टार्टअप अभी पैदा हुआ चला. आई मीन ऑल दिस कंपनी, चाहे बड़ी बड़ी कंपनी, आप जो किसी का नाम लीजिए, चाहे आपकी अंबानी का नाम ले लीजिए कि जो आपका रिलायंस है, स्टार्टेड एज ए स्मॉल कंपनी स्टार्टअप. बट वो स्टार्टअप आज मल्टी बिलियनर स्टार्टअप वो बन करके बड़ी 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 फॉर्म में बन चुका है. But now government as a policy is promoting this public good startup, because सरकार ने realize किया कि अगर ऐसा हम काम करेंगे तो ऐसा काम करने से इतनी सारी हमारे talents हैं, इतने सारे हमारे पास engineers हैं, scientists हैं, other हमारे जो entrepreneurs हैं जिनमें इस प्रकार की चीज़ें हैं, जो कि उनके knowledge से लेकर के वो हम knowledge pool करके ऐसे goods बनाएंगे जिससे लोगों की life बदल जाएगी, लोगों की लाइफ आसान हो जाएगी, हम हेल्थ सिस्टम बेहतर से रन कर पाएंगे, हम अपने एग्रीकल्चर सिस्टम को बेहतर कर सकेंगे, एग्रीकल्चर में मल्टीपल टाइम्स हम ग्रोथ ला सकेंगे. या उससे हम अगर हमको अगर कुछ एक्सट्रैक्शन करते हैं, अगर ऑयल एक्सट्रैक्शन करते हैं, ऑयल एक्सट्रैक्शन अगर 5% बढ़ा देंगे तो आपको लगता है कि 5% एक्सट्रैक्शन बढ़ गया, बट इट रन्स इंटू मिलियंस ऑफ लीटर्स व्हेन यू टॉक अबाउट अ कंट्री लाइक इंडिया, है ना. तो या तो आप कोई चीज़ घटा दिए, कुछ चीज़ आपने बढ़ा दिया, कोई चीज़ आपने आसान कर दिया, जिसकी वजह से पूरा का पूरा प्रोसेस चल गया. तो ये पब्लिक पॉलिसी के तौर पे अगर उसको हम उसको परस्यू करते हैं, और उसको करने के लिए सरकार कानून बनाती है, सरकार कानून को लागू करने के लिए तमाम किस्म के डायरेक्शंस इंस्ट्रक्शंस जारी करती है, जो उसको अपने एम्पावर करते हैं, कानून को एम्पावर करते हैं, ऐसे गाइडलाइंस बनाती है जिसके तहत हम लोग काम करेंगे, उसको गाइडलाइंस बनाते हैं जिसके तहत काम करेंगे. तो सरकार का एक काम करने का तरीका होता है. और पब्लिक पॉलिसी पहला काम होता है पॉलिसी बनाना. आपको मैं एक एग्जांपल देता हूँ, मैं अपना एग्जांपल देना होगा कि आपको देन यू रिलेट विद इट. जब ये कोविड का इतना बड़ा महामारी हुआ, इतनी बड़ी जो काफ़ी चैलेंजेस हुए, तो उस चैलेंजेस के बाद प्रधानमंत्री जी के कार्यालय के द्वारा कुछ एक सेक्रेटरी जो कुछ कुछ ऐसे ऐसे डिपार्टमेंट थे जिसके डायरेक्टली पब्लिक को इम्पैक्ट हो सकता था, उनको डायरेक्शन हुआ कि आप लोग कुछ कुछ ऐसी चीज़ें बनाएं कि जिससे इस समय जो माहौल है
हम अर्थव्यवस्था को सुधार कर सकें या हम जो लोगों को ऐसा माहौल दे सकें जिससे कि उन पर फिर से पॉजिटिविटी आ जाए। और इसका एक प्रेजेंटेशन के लिए कहा गया कि सारे प्रेजेंटेशन करेंगे, माननीय प्रधानमंत्री जी भी थे और उनके साथ कुछ वरिष्ठ मंत्रीगण भी थे, कुछ वरिष्ठ सेक्रेटरी, कैबिनेट सेक्रेटरी और वो तमाम सारे लोग थे, उसमें मेरा भी नाम था। तो उसमें हमने एक प्रेजेंटेशन किया, पहला चीज़ एक हमने बने कई चार चीज़ें थी, चारों चीज़ें एक्सेप्ट कर ली गई, चारों चीज़ एक्सेप्ट होगी, चारों चीज़ें जो है बाद में लागू की। बट उसमें मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ बिकॉज आपको समझाने के लिए पब्लिक पॉलिसी का क्या मतलब होता है। मैंने उसमें एक बात रखी स्ट्रीट वेंडर्स के बारे में। स्ट्रीट वेंडर्स आप जानते हो, वो बड़े गरीब लोग होते हैं जो कि मतलब वो ठेले पे लाके फूल बेचते हैं, ठेले पे लाके फल बेचते हैं, ठेले पे लाके सब्जी बेचते हैं, वो ठेले पे लाके के कपड़ा बेचते हैं या साइकिल में बांट करके कपड़ा बेचते हैं, जूता चप्पल बेचते हैं, ऐसे स्ट्रीट वेंडर जिनको हम लोग रेहड़ी पटरी वाले कहते हैं। रेहड़ी पटरी वालों का तो पूरा धंधा बंद हो गया, धंधे तो बहुत लोगों के बंद हुए थे, लेकिन ये लोग वो हैं जिन लोगों का धंधा बंद होगा फिर दोबारा से चालू भी ना कर पाए। उनके लिए बड़ा मुश्किल होगा कि इस प्रकार से लाइफ में इतना बड़ा एक पूरा का पूरा कंप्लीट क्लोज डाउन, पूरा पूरा लॉकडाउन हो गया, सारे हिंदुस्तान में लॉकडाउन हो गया, तो उनका रोज का देवर सर्वाइविंग ऑन द डेली बिजनेस। वो कहीं से लोन लेते, जब हमने पता करना चालू किया तो मुझे पता चला कि आप गेस कर सकते हो किस रेट पर उनको, किस इंटरेस्ट रेट पर उनको लोन मिलता होगा। कैन यू गेस, एनीबडी कैन मेक ए गेस? हैं, उनका इंटरेस्ट, यस वेरी नाइस, वो डेली सवेरे लोन लिया, उसको पूरा बेचा और शाम को उसको वापस किया। आई वॉज एस्टॉनिस्ड, मुझे भी नहीं मालूम था, क्योंकि मैं भी आपके जैसा, मैं था तो गांव वाला लेकिन मैं भी शहरी हो चुका हूँ, शहर के जैसा रहने लगा हूँ। लेकिन जब हमने इस पर रिसर्च किया, जब जानकारी की, तो पता चला कि वो तो 100% से लेके 500% दर तक भी वो इंटरेस्ट लेते हैं, इंटरेस्ट पर लोन लेते हैं। मैंने अपना कमाई का काफ़ी बड़ा हिस्सा वो किसी और को दे देते हैं। और ऐसा आदमी जो इतना बड़ा लोन लेके रह रहा है वो कैसे सर्वाइव करेगा जब पूरा लॉकडाउन हो जाएगा, आगे कैसे जिंदा चलेगा। तो हमने ये प्रधानमंत्री के सामने हमने प्रेजेंटेशन किया कि हम इन रेहड़ी पटरी वालों के लिए कुछ ऐसा स्कीम लेकर के आए जिसके माध्यम से हम इनको न केवल पैसा दें बल्कि आसानी से पैसा दें। ये तो ये बहुत पढ़े लिखे कम लोग हैं, बट एक बात पक्का है कि ये सारे एंटरप्रेन्योर्स हैं। मौके की बात है, एक आदमी टाटा बिरला बन जाता है, रिलायंस बन जाता है, और एक आदमी चाय बेचता है केवल, जब चाय पकौड़ी बेचता है वो केवल छोटा सा वो कपड़े की दुकान करता है, सड़क के ऊपर लगा करके कपड़े की दुकान करता है, लेकिन एंटरप्रेन्योरशिप है उसमें, वो रिस्क लेता है, पैसा लगाता है, पैसा कहीं से लोन उठाता है, पैसा लगाता है, उससे पैसा बनाता है, पैसा बना कर अपने परिवार को भी पालता है और अपने बिजनेस को भी चलाता है, और वो समय से पूरा चलता है। उसमें आफ्टर ऑल एंटरप्रेन्योरशिप, आप कहते हो एंटरप्रेन्योरशिप के भी प्रोग्राम होंगे, उस प्रोग्राम में यही आप सीखते होंगे, मतलब उसको मैं अलग अलग तरीके से, आप उसको जब आप फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम में डालेंगे तो आप कई सारी थ्योरी बन जाएगी। तो वो एंटरप्रेन्योर तो वो भी है, इनफैक्ट मैंने इन लोगों का नाम रखा है नैनो एंटरप्रेन्योर्स। अभी मुझे नैनो टेक्नोलॉजी दिखाई जा रही थी आपके IIT के लैब में, नैनो टेक्नोलॉजी, मैंने इनका नाम ही रखा नैनो एंटरप्रेन्योर्स। दे आर रियल, नॉट माइक्रो बट दे आर नैनो एंटरप्रेन्योर्स, दे वर्क ऑन डेली बिजनेस, वो डेली डेली वो काम करते हैं, लेकिन एंटरप्रेन्योरशिप उसमें उतनी ही है जितनी कि बड़े वाले में। फ़र्क ये है कि उसके पास पूंजी नहीं है, फ़र्क ये है कि उसके पास वो गाइडेंस नहीं है, उसके पास ट्रेडिशनल नॉलेज है। वो फल खरीदेगा, फल सड़ेगा भी, फल कितना बिकेगा भी, और फल कितना उसको तो वो कैलकुलेट कर लेता है, मोटा मोटी बना लेता है कि अगर वो आम खरीद करके बेचेगा तो आम सारा अगर नहीं बिकेगा और दूसरे दिन आम कितना सड़ेगा, ये सब कर लेता वो। बट दिस इज़ ऑल ट्रेडिशनल नॉलेज, ही वो आपके जैसे IIT में नहीं पढ़ा हुआ है, मे बी उसका फॉर्मल एजुकेशन भी नहीं हुआ है, तो उसको पूंजी भी चाहिए, उसको थोड़ा सा नॉलेज भी चाहिए, तो फिर शायद वो बहुत अच्छा कर लेगा, उसकी ज़िंदगी सुधर जाएगी। ये आइडिया पसंद आ गई, कहा गया मुझे कि ठीक है अब आप इसके बारे में बनाइए। और मैंने इसके बारे में जब काम करना चालू किया तो इसका जो है, आपने शायद नाम सुना होगा, नहीं सुना होगा तो मैं कहूँ गूगल करके आप देख लीजिए, स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि, PM स्वनिधि, PM प्राइम मिनिस्टर स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि, PM स्वनिधि के नाम से एक योजना बनाई। एंड दिस इज फर्स्ट योजना जो हमने भारत सरकार की जो स्कीम बनाई, उस योजना को कंप्लीटली IT बेस्ड, कहीं कोई इंटरवेंशन नहीं,
मैं आईआईटी वाला हूँ और मैं आईटी का बहुत यूज़ करता हूँ. इनफैक्ट जहाँ भी मैं रहा हूँ वहाँ बहुत आईटी का प्रयोग करता हूँ. इसलिए कि नहीं मैं आईआईटी वाला हूँ, बट आई स्ट्रांगली बिलीव आईटी कैन मेक ए बिग डिफरेंस इन आवर लाइफ. इसलिए इसको एंड टू एंड कम्प्लीट आईटी बेस्ड सोल्यूशन हमने इसको बनाया कि आपको एप्लीकेशन से लेकर के आपको जो है अब इसका जो है एंड सोल्यूशन, जब उसको लोन मिलेगा लोन को रिइम्बर्स करेगा, उसके ऊपर हम सब्सिडी देंगे, जब उसको हम कोई इंसेंटिव देंगे, एवरीथिंग इज कम्प्लीटली आईटी बेस्ड, नो ह्यूमन इंटरवेंशन. आप जाकर के देख सकते हो, आपको खुशी होगी कि आपके किसी मैंने आपके पुराने अल्मनाई ने किसी ने इस काम को स्ट्रीट वेंडर्स बन जाए. लेकिन ये मैं अकेले तो बना नहीं सकता था, तो आई नीड ए फुल कंसल्टेशन. तो उसके लिए जब एक बार प्रधानमंत्री जी सबसे होगा कि आप इसको बार बनाइए, ऐसा नहीं होता बनाइए बना के चालू हो जाए, उसके लिए बहुत सारा मेहनत करना पड़ता, सारा करना. तो उसके बाद पूरा कंसल्टेशन प्रोसेस, मैंने बैंकों के साथ मीटिंग की, मैंने डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज के साथ मीटिंग की, मैंने सेबी के साथ मीटिंग, सिडबी के साथ मीटिंग की, बहुत सारे लोगों से लॉट ऑफ कंसल्टेशन हैपेंड, स्ट्रीट वेंडर्स के साथ मीटिंग की, उनके जो एसोसिएशन है उनके साथ मीटिंग, उनकी क्या जरूरत हो सकती है, क्योंकि अल्टीमेटली आई मस्ट मेक ए प्रोडक्ट विच इज यूजफुल फॉर देम. हम अपने मन से कुछ भी बना सकते हैं, दैट मे नॉट वर्क वेल बिकॉज इट इज नॉट मेंट फॉर देम. हम अपने मन से स्ट्रीट वेंडर पैदा कर रहे हैं, दैट्स माई मॉन्स्टर विच आई एम क्रिएटिंग. सो उनके साथ पूरा लॉन्ग कंसल्टेशन प्रोसेस, बिकॉज उस समय कोविड के चैलेंजेस थे, एक महीने के भीतर भीतर ये सब सारी चीज़ें करके, और कैसे हम लोग आईटी को एनआईसी को सबको इन्वॉल्व किया, कैसे करेंगे, क्या करेंगे कि ऐसा सिस्टम बनाए कि एंड टू एंड ये सोल्यूशन हो, क्या करें कि ये स्ट्रीट वेंडर्स बड़े वल्नरेबल है, अगर वो सपोज करें पैसा आपने दिया, पैसा सारा लेकर डूब गया तो क्या करेंगे, तो वॉट आर द उसमें हम कैसे चेक एंड बैलेंसेज रखेंगे ताकि पैसा सरकार का वापस हो, बैंक पैसा देगी तो पैसा दे करके वापस ही पैसा बैंक को मिले, क्या हम दें ऐसे इंसेंटिव दें जिससे कि उसके ऊपर भार न पड़े. एंड आई एम गिविंग दिस टास्क टू यू. पब्लिक पॉलिसी के बारे में आप जब पढ़ोगे, ये स्कीम इस प्रकार से डिजाइन की गई कि अगर आप 1000 रुपये का लोन लेते, हमने इसमें 10,000 रुपये लोन रखा, 10,000 रुपये उसके लिए बहुत होता है, एक स्ट्रीट वेंडर के लिए 10,000 बहुत होता है. 10,000 रुपये का लोन लेगा, अगर वो ईमानदारी से अपना पैसा यूज़ करेगा तो उसमें समय से पैसा वापस करेगा तो ही गेट्स इंटरेस्ट सबवेंशन, उसका इंटरेस्ट सबवेंशन होगा. जैसे अगर किसी को 22% पे भी लोन मिलता है किसी बैंकिंग, बहुत सारे आजकल NBFC हो रखे हैं, अगर 22% लोन मिले, 18% लोन मिले, 12% लोन मिले, अलग अलग बैंक से अलग लोन मिलेगा, उस पर हम उसको इंटरेस्ट सबवेंशन देंगे, 7% का इंटरेस्ट सबवेंशन देंगे, 7% इंटरेस्ट हम काट देंगे. मतलब कैसे काटेंगे, हर बार जो पैसा वापस करेगा ऑटोमेटिकली, किसी के पास एप्लीकेशन जरूरत नहीं है, उसके अकाउंट में 7% का जो इंटरेस्ट सबवेंशन हुआ उसके अकाउंट में जुड़ जाएगा, दैट मीन्स उसका लोन सरकार ने अदा कर दिया. दूसरा, प्रधानमंत्री जी ने कहा कि जब आप इन लोगों को इस तरह से कर रहे हैं तो क्यों नहीं इनको जो है इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल पेमेंट में, आपको मालूम है कि जिस प्रकार से वो हमारे यहाँ डिमोनेटाइजेशन के बाद द होल UPI सिस्टम है कितना ज़्यादा बड़ा, आज की डेट में हम सब लोग मैं पॉकेट में अगर मेरे पर्स में देखेंगे पैसा ज़्यादा नहीं है, सारा पैसा मेरे मोबाइल में, मैं एक मिनट में सारा जो भी अमाउंट होता तुरंत ट्रांसफ़र कर देता हूँ. तो अगर आप डिजिटल पेमेंट करेंगे, और डिजिटल पेमेंट का मकसद आप सोच लीजिए, इट इज़ नॉट बिकॉज टू प्रमोट डिजिटल पेमेंट, ऐसा नहीं, अगर आप ऐसे सोचते हैं तो हमारी थिंकिंग वो नहीं है. हमारी थिंकिंग है टू क्रिएट ए ट्रेल ऑफ हिज ट्रांजेक्शन्स, और जब वो ट्रांजेक्शन का ट्रेल क्रिएट करेंगे तो देन यू आर फ्रॉम द इनफॉर्मल इकॉनमी यू आर ब्रिंगिंग इन टू द फॉर्मल इकॉनमी, एंड यू आर क्रिएटिंग ए ट्रस्ट ऑन दैट सिस्टम. उसको आपने ट्रस्ट उस पर क्रिएट कर दिया, फिर आगे के चलने के लिए बैंक वाला उसको लोन देगा, बैंक को मालूम है कि इस प्रकार के उसके बिजनेस ट्रेल बन रहे हैं, और वो भी ऑटोमेटिक कि आपने इतने ट्रांजेक्शन किए, अगर महीने में इतने ट्रांजेक्शन किए आपको इतना पैसा ऑटोमेटिक आपके अकाउंट में चला जाएगा. आप इतना करेंगे, एक 200 ट्रांजेक्शन तक एक महीने का मान करके उसको 100 रुपये की इंसेंटिव फिक्स किया, पहले 50 पे ये देंगे, अगले 50 पे ये देंगे, फिर अगले 100 पे ये देंगे. बाद में हमने उसको जब फिर ट्विक किया उसको, जब देखा कि इनको 50 पहुँचने में दिक्कत हो रही है तो हमने ट्विक किया, एवरी ट्रांजेक्शन हम ये देंगे, बट रेट ऑफ ट्रांजेक्शन पहले 50 पे ये रहेगा, सेकेंड 50 पे होगा, अगले 100 पे ये होगा. एंड इफ यू गेट बोथ दीज, आपने अगर ये दोनों लिया तो दोनों लेने के बाद आपके ऊपर 10,000 रुपये के लोन पे आप 10,000 नहीं बल्कि 9,600 ही आप वापस करेंगे. सो योर होल थिंग इट हैज बीन डेवलप्ड, इसको अगर इट्स ए इंटरेस्टिंग केस स्टडी आप जाके पढ़ेंगे तो ही हैज़ टू सेल ऑफ लेसर अमाउंट. द गवर्नमेंट इज नॉट हियर टू मेक मनी, गवर्नमेंट हियर इज टू सपोर्ट द पुअरेस्ट अमंग द पुअर. ये हमारी पब्लिक पॉलिसी थी कि ऐसे लोगों को
जो कि पूरे डिप्रेशन में चले गए थे, उनकी पूरी पूरी इकोनॉमी पूरी बंद हो गई थी, उनको वापस लाया जाए बिकॉज स्ट्रीट वेंडर्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट ऑफ पब्लिक इकोनॉमी. आपका उनके बगैर काम नहीं चलेगा, स्ट्रीट वेंडर ना हो तो. बहुत सारी चीज़ें हैं वो बूट पॉलिश से लेकर के चाय पानी से लेकर हर तरह की चीज़ में उनका ना हो तो बहुत सारा हमारा काम नहीं चलेगा. आप किसी शहरों को आप जानते हैं तो कहते हैं फला जगह का पकौड़ा मशहूर है, फला जगह का वो समोसा मशहूर है, तो फला जगह का वो जलेबी मशहूर है, वो सारे स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं. एंड उसके बाद हमने सिडबी को इसमें एंकर किया, सिडबी बिकेम आवर पार्टनर. आज यू विल बी हैप्पी टू नो दैट जिस प्रकार से इस पूरा का पूरा कंप्लीट सिस्टम, द होल इकोसिस्टम, आई डोंट वांट टू डिस्क्राइब ऑल दैट, पूरा इकोसिस्टम इतना बढ़िया बना, सारे बैंकों ने इसको तुरंत इट बिकेम ओनरशिप. उस पर बैंकों का लॉस न होने पाया, उसके लिए 15% तक दे दिया कि पहले 5% 100% हम आपको रिमबर्स कर देंगे, अगले 10% के लिए हम आपको जो 75% रिमबर्स कर देंगे. एंड वी थॉट, हमारा कैलकुलेशन मेंटल कैलकुलेशन था कि 15% ज़्यादा लॉस नहीं होगा, आपका डेट नहीं जाएगा. टुडे नो बैंक हैज लॉस्ट, सारा का सारा उनके वापस हो रहे हैं. अभी मेरे पास एक एक नंबर है मेरे मोबाइल पे, मोबाइल से मैं अभी नंबर नहीं लिया हूँ, बट इट हैड क्रॉस मोर देन 40 लाख स्ट्रीट वेंडर्स हैव बीन बेनिफिटेड बाय दिस स्कीम. एंड लेट मी टेल यू, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर वॉज सो हैप्पी, उन्होंने कहा कि इसका सेकेंड ट्रांस और थर्ड ट्रांस करिए. सेकेंड ट्रांस, हम अपने प्रदेश के बारे में, मुझे नंबर्स याद है हमारे प्रदेश के बारे में, मोर देन 9 लाख वेंडर्स हैव बीन बेनिफिटेड इन माई उत्तर प्रदेश. और उसका जो सेकेंड ट्रांस 10,000 से बढ़ा के 20,000, और मुझे कुछ नहीं करना है, 20,000 के लिए सब सिस्टम कम्प्लीटली सिस्टम ऑटोमेटेड है, कंप्यूटर पे है, आपका आपने समय से कर दिया, अब आपको 20,000 का ट्रांस मिलेगा. अगला ट्रांस, थर्ड ट्रांस 50,000 का मिलेगा. यूपी में 1 लाख से ज़्यादा लोगों को सेकेंड ट्रांस मिल चुका है, मैंने 9 लाख लोगों को फर्स्ट ट्रांस मिल चुका है और 1 लाख ज़्यादा लोगों को सेकेंड ट्रांस मिल चुका है. एंड थर्ड ट्रांस के लिए भी लोगों ने अप्लाई कर रखा है. दिस इज पब्लिक पॉलिसी, द पब्लिक पॉलिसी इज दिस इज, एंड वी हैव टू क्रिएट एन एनवायरमेंट बिकॉज वी हैव टू वर्क विद द पब्लिक. इनफैक्ट पब्लिक पॉलिसी पहले जो बनती थी, पब्लिक पॉलिसी में मोस्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ पब्लिक पॉलिसी, यू हैव अंडरस्टूड पब्लिक पॉलिसी और नॉन पब्लिक पॉलिसी क्या फर्क होता है. मोर देन पब्लिक मेकिंग द पब्लिक पॉलिसी, येस पब्लिक पॉलिसी मेकिंग इज ए टीडियस एक्सरसाइज, इज ए कंसल्टेटिव एक्सरसाइज, इज ए मल्टी डिपार्टमेंटल एक्सरसाइज, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. एंड वर्किंग फॉर ऑलमोस्ट 4 decades इन द गवर्नमेंट, आई एम नाउ कंप्लीटिंग 39 years इन इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस. एंड आई वर्क ऑन डिफरेंट पोजिशन, बहुत थोड़ी सी पांडा साहब ने बताया, बहुत सारे इंपॉर्टेंट पोजिशंस को मैंने हैंडल किया है, स्टेट में भी और सेंटर में भी. आई कैन से विद फुल कॉन्फिडेंस दैट पब्लिक पॉलिसी बनाने से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पब्लिक पॉलिसी का इम्प्लीमेंटेशन है. वी फेल इन इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द पब्लिक पॉलिसी. हम पॉलिसी बहुत बढ़िया बढ़िया बना देते हैं, बहुत अच्छे डॉक्यूमेंट हम तैयार कर देते हैं, ये देखने से सब कुछ ही बहुत अच्छा अच्छा नज़र आता है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन इज़ अ ह्यूज चैलेंज. वन हैज़ टू रियली थिंक नॉट ओनली 360 degree, आप में से किसी ने कहा 360 degree, बट यू हैव टू थिंक हॉरिजेंटली एंड वर्टिकली हाउ थिंग्स आर गोइंग टू बी रिएक्टेड टू. आपको मालूम है आज जो सेंट्रल विस्टा पूरा देश को बन रहा है, माननीय प्रधानमंत्री जी के आशीर्वाद से आई हैव बीन पार्ट ऑफ दैट, पूरा का पूरा उसको प्लान करके, उसको एक्सक्यूट करके, उसको ग्राउंड से लेकर के आज बढ़ाने के लिए, के पूरा सिस्टम बनाने के लिए. आई लेफ्ट मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग अर्बन अफेयर्स इन एंड ऑफ दिसंबर 2021, बट उसके पहले सारा का सारा पूरा का पूरा सिस्टम को बनाया, कैसे कैसे कर सकते हैं. एंड द काइंड ऑफ चैलेंजेस वी आर फेसिंग इन मेकिंग द सेंट्रल विस्टा, द काइंड ऑफ अपोजिशन फोर्सेज, इतने सारे फोर्सेज थे जो लोग कह रहे थे ये तो पॉसिबल नहीं, इतनी सारी निगेटिविटी, इतने सारे लोग सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में, NGT में जाकर के इसको पूरा का पूरा लोगों ने उसको घेर रखा था कि इसको बनने नहीं देना चाहते. एंड इट नीड्स सो मच ऑफ, बहुत स्किलफुल आपको उसको चाहिए कि हाउ टू नेविगेट सो दैट दिस इज राइट, बट देर पीपल हु आर ट्राइंग टू से दैट दिस इज नॉट राइट, दिस इज नॉट गुड. एंड आई हैड टू डू एज ए सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स, उसको सारी चीज़ करके आपको मालूम होगा किस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट ने पूरी चीज़ के ऊपर स्टैम्प रखा.
सारे के सारे उसको स्टैम्प किया, और उसके बाद प्रधानमंत्री जी ने पार्लियामेंट का नींव रखी और बहुत जल्दी पार्लियामेंट हमारी जो बनेगी, बिकॉज आई एम एसोसिएटेड विद एवरी ब्रिक बाय ब्रिक। प्रोफेसर करंदीकर भी हमारे जो टीम थे हमारे मदद करते थे ऑन द आईटी पार्ट, इज गोइंग टू बी द स्टेट ऑफ द आर्ट बिल्डिंग एंड अ बिल्डिंग विच विल बी कॉल्ड द पीपल्स पार्लियामेंट। आप जब पार्लियामेंट में जब घुसोगे, आप लोग जाकर के घुसोगे तो आपको यू विल फील सो प्राउड कि हमारे देश का पार्लियामेंट कम्प्लीटली आत्मनिर्भर पार्लियामेंट बना है, जो कि हमारे देश का हमने बनाया है, हमने सोचा है, हमने अपनी चीज़ों का प्रयोग किया। बहुत थोड़ी कुछ थोड़ी चीज़ें बाहर से उनको मंगानी पड़ी है, मोस्ट ऑफ इट इज़ आवर थिंग, आवर कंट्रीब्यूशन। और मैं आपको छोटा सा इंसिडेंट देता हूँ इसी सेंट्रल विस्टा को लेकर। वन फाइन इवनिंग आई गॉट ए कॉल फ्रॉम माई काउंसिल दैट पीपल हैव गॉन, दिस वॉज द सेकेंड फेज ऑफ कोविड। आया कि आपको साहब इसके ऊपर एक PIL लग गई है। हमने तो एक PIL 10 PIL को एक साथ सुप्रीम कोर्ट में डाल करके पूरा डिस्कशन करके सारा का सारा कम्प्लीटली इसको सारी जो इसके बारे में जो डिलीवरेशन सारे ख़त्म करके इसको चालू किया। द सेकेंड PIL केम इन द हाई कोर्ट ऑफ दिल्ली। और क्या PIL था कि इस समय कोविड महामारी चल रही है, पूरी हिंदुस्तान सब कुछ रुका पड़ा, एवरीथिंग इज लॉकडाउन, ऑन दीज पीपल हैव द ऑडेसिटी ऑफ कंटिन्यूइंग विद द वर्क्स ऑफ द सेंट्रल विस्टा। इसको तुरंत हाई कोर्ट से अंडर मैंडमस आदेश करिए कि इसको तुरंत बंद कर दिया जाए, बिकॉज पीपल्स लाइफ हैज बीन इंडेंजर्ड, लोग मर रहे हैं, और इसकी वजह से ये सारा का सारा चीज़ ये डिस्कम्स लेके ये लोगों का वो लाइफ लेने वाली बात हो जाएगी। नो आई व्हेन आई गॉट दिस कॉल माय जॉइंट सेक्रेटरी स्पोक टू मी, सर ऐसा ऐसा आ गया है, देन व्हाट केम टू माय माइंड कैन यू गेस? अभी आप वो उससे कन्वो नहीं है, मेरे भी माइंड में आया क्योंकि बिकॉज एज ए अर्बन सेक्रेटरी आई वॉज नोइंग सो मेनी थिंग्स व्हाट्स हैपनिंग ऑल अराउंड, बट आई कीप माई एंटीनाज ओपन 360 डिग्री। मुझे मालूम था क्योंकि हर मेट्रो का मैं ही चेयरमैन था एज ए सेक्रेटरी, ऑल मेट्रो। आज मेट्रो का इतना डेवलपमेंट हुआ, आज करीब 800 किलोमीटर मेट्रो बन गया है, उसमें कितनी सारी चीज़ें, आई कैन स्पीक फॉर आवर्स ऑन हाउ मेट्रो हैज़ बीन पुश्ड इन द कंट्री, सारी टेक्नोलॉजी से लेकर आत्मनिर्भर से लेकर के क्या क्या चीज़ें किया, आई कैन स्पीक फॉर आवर्स ऑन द मेट्रो डेवलपमेंट बिकॉज आई वॉज सो मच डीपली इन टू दिस। तो मुझे मालूम था कि कहाँ कहाँ हमारा काम चल रहा है, मुझे मालूम था कि स्टेट गवर्नमेंट कहाँ कहाँ काम, क्योंकि सारे परमिशन तो हमसे हुआ करते थे। मैंने तुरंत अपने डायरेक्टर जनरल, हमारा CPW इंजीनियर होते हैं काफ़ी सीनियर इंजीनियर, उनसे मैंने कहा, फ़ोन किया कि भाई आप ऐसा करो सबके वीडियो सबके फ़ोटो निकालो, और आई स्पोक टू द सॉलिसिटर जनरल, उनसे मैंने रिक्वेस्ट किया कि सर रात में, मैंने उनका 11 बजे मेरे पास कॉल आया, मैंने कहा सर ऐसा है कि ये अभी PIL लगी है, आप कल इसमें टाइम ले लीजिए और 3 दिन के बाद इसको हमें आपको फोटो वीडियो सब देता हूँ, इतने सारे काम यहाँ दिल्ली में चल रहे हैं, वाई आर दीज पीपल ओनली पॉइंटिंग आउट एट दिस? तब जबकि आई हैव ए फुल प्रूफ सिस्टम कि हमारा जो डिस्टेंस होता है एक निश्चित दूरी, 2 गज की दूरी, वो भी हम मेंटेन करते हैं, हर आदमी को सैनिटाइज भी करते हैं, हर कोई को पूरी सिक्योरिटी दे रखे, पूरा मेडिकल सिस्टम बना रहे, वी आर टेकिंग केयर ऑफ द एवरीथिंग पॉसिबल, स्टिल वाई आर दे पॉइंटिंग आउट दिस सेंट्रल विस्टा वर्क? एंड द सेम थिंग हैपन, यू नो 3 दिन के बाद क्या हुआ, अगर आपने पढ़ा होगा, द चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट इम्पोज 1 लाख पेनल्टी ऑन द PIL जिसने किया, 1 लाख रुपये की पेनल्टी लगाया। दिस पीपल वेंट टू द सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के जज साहब ने कहा, जब उनको सारे फैक्ट दिखाए गए, उन्होंने कहा वो तो कम लगाया, मैं तो 4 लाख लगाने जा रहा हूँ, और वो भागे, they had to pay 1 lakh rupees, but it requires not only 360 degree, it requires you to think. मैं इतनी सारी चीज़ें, public policy is a whether it is स्वच्छ भारत मिशन और whether it, आपको इतनी सारी बातें पंडा साहब ने बताया आपको, you know housing के बारे में आज 1 करोड़ से ज़्यादा मकान बन रहे, nowhere on the mother earth आज तक किसी भी देश ने किसी भी जगह इतने सारे मकान बनाए। When I took over as a secretary in June 2017, the numbers were very minuscule. And my joint secretary was so much upset कि साहब इतना बड़ा टारगेट कैसे करेंगे, said we can do it, just public policy. And I had the guidance of Honorable Prime Minister, उनका जो प्रधानमंत्री जी के हमें
गाइडेंस मिला इतना सारा उनके साथ, इतनी सारी आई कैन सी माई होल थिंकिंग ऑन द पब्लिक पॉलिसी चेंज इन द लास्ट 7.5 years. जैसे हम पहले काम करते थे, एक नया हमें डायमेंशन मिला. एंड नतीजा आज 1,22,00,000 मकान सेंक्शन है, करीब 92,00,000 मेरे लास्ट इन्फॉर्मेशन में, बिकॉज नॉट सेक्रेटरी दैट, 92,00,000 से ज़्यादा मकान वहाँ पे ग्राउंड होके काम चल रहे हैं. एंड नियरली 65,00,000 मकान कंप्लीट होकर लोग रह रहे हैं. इट इज़ नॉट ओनली मकान, बट मकान के अंदर पीने का पानी भी है, शौचालय भी है, बिजली भी है और गैस का चूल्हा भी है. इट इज़ पॉसिबल बिकॉज ऑफ द पब्लिक पॉलिसी. द कंट्री इज क्लीन. हु कुड हैव थॉट ऑफ 2014 में जब प्रधानमंत्री जी ने उद्घोष किया था लाल किले के प्राचीर से कि स्वच्छ भारत मिशन इज आवर टारगेट, हम देश को स्वच्छ करेंगे आज़ादी के, जब हम महात्मा गांधी बापू के 150 जन्मदिन मनाएंगे तो हम देश को स्वच्छ बना के उनको सच्ची श्रद्धांजलि देंगे. हु कुड हैव थॉट ऑफ इट. बीइंग अनक्लीन अनहाइजीनिक वॉज अ पार्ट ऑफ अवर हैबिट. हमें पता भी नहीं चलता था कि सामने कूड़ा हमें दिखता नहीं था, बिकॉज वी वर यूज टू लिविंग इन कूड़ा. ये हमें ऐसा आवाज हुआ, कोई विदेश से आता था तो उसके बाद लगता था कि कोई फर्क नजर आए, लेकिन अपने यहाँ तो सबको इट वॉज पार्ट ऑफ अवर लाइफ. बट टूडे कैन यू एक्सेप्ट इट? इज अ सो मच अ बिहेवियरल चेंज. इट्स पार्ट ऑफ द पब्लिक पॉलिसी. स्मार्ट सिटीज, जब प्रधानमंत्री जी ने कहा, क्योंकि आई फील कि उन्होंने इतनी सारी चीज़ें उनसे सीखने को मिलती है. स्मार्ट सिटी हमें कुछ पता भी नहीं था. एंड वी क्रिएटेड द पॉलिसी ऑफ स्मार्ट सिटी मिशन एंड नाउ वी आर टॉकिंग फ्रॉम मिशन टू द मूवमेंट. सारे शहर को स्मार्ट कैसे बना सकते हैं? एंड लेट मी टेल यू, जो मैंने कहा कि जो 2047 का भारत एक विकसित भारत होगा, हमारे सारे सिटीज़ भी, सारे के सारे सिटीज़ हमारे स्मार्ट होंगे. आपने अगर कन्वर्सेशन सुना हो, कानपुर एट 2047, आई होप आपने सुना होगा, यहाँ पे मैंने लॉन्च किया कानपुर एट 2047. हाउ डू यू सी योर सिटी इन द ईयर 2047? वुड यू लाइक द सिटी टू बी द सेम एज इट इज टूडे, और यू वॉन्ट टू सी इन अ डिफरेंट फॉर्म? ए सिटी केयरिंग फॉर द सिटीजन्स, ए सिटी विच मेक श्योर दैट सिटीजन्स हैव वेरी ईज इन लिविंग, ए सिटी दैट इज क्लीन, एब्सोल्युटली क्लीन, हाइजेनिक, ब्यूटिफुल, ए सिटी विच कैटर्स टू द पीपल्स रिक्वायरमेंट, अलग अलग उनकी जो लोगों की जो रिक्वायरमेंट है, सो दैट दे आर एबल टू अचीव देयर फुल पोटेंशियल. और यू वॉन्ट द सेम सिटी, द सिटी इज गोइंग टू ग्रो एब्सोल्युटली, वेदर यू डू इट एनीथिंग और नॉट, इट्स गोइंग टू ग्रो. But when 2047 the country is going to become developed, will the city remain like this or become further worse than this? A city where the mobility is not a challenge, the living is real pleasure. You want that kind of a city or you want a different kind of a city? The choice is yours. The country is moving ahead whether you catch that or not. And I think option is not available. We have to catch with this. We have to go with what Prime Minister Modi has decided about the country, ki hum apne desh ko viksit banayenge to hum apne shahar ko viksit banayenge. And shahar viksit tab tak nahi banega jab tak citizens apne ko is cheez se nahi jod denge. One of my learning in the public policy making, one of my major learning in public policy making, working for 7.5 years in Government of India in the Ministry of Housing and Urban Affairs, have been two things. One, you have to make people as stakeholders. Unless and until you make people as stakeholders, the public policy is going to be transitory. वो transit आपको फायदा नजर आएगी. शुरू में आपको दिख जाएगा एक बड़ा अच्छा हो गया. The road will become smart, maybe the place become clean. But if you want that to be sustainable, you want that to sustain over a period of time, then you have to make people as stakeholders. In fact, I had an opportunity to meet with Ian Gale. I don't know whether you have heard him name, because you are not urban planners. Ian Gale is a big name in urban planning. He lives in Copenhagen, and I had an opportunity to meet with him. I spent 1.5 hours with him. Unke ghar pe, unke saath maine unka naam suna, to maine request kiya ki I would like to meet with him. When I was visiting Copenhagen, not like Dr. Sharma jo baar baar wo baat kiya karte hai. I'm not dropping that. Just kisi context mein baat kar raha hu. And Ian Gale has given me a book, Cities Are For the People.
Cities are not for anybody else, cities are for the people. So cities have to made people centric, people friendly, so that people are able to achieve all that they want to do. As a citizen, whether they are a small entrepreneur, whether they are the literary person or a sports person or a professional medical engineering, whatever it is, business, they are able to do their best. That's the cities are. ये हमारी लर्निंग इसके लिए कि हम पहला चीज़ कि पब्लिक पॉलिसीज में, और ऐसा हुआ है पिछले 8.5 साल में पूरे देश की कम्प्लीटली हमारे गवर्नेंस की पैराडाइम बदल गई है. इनफैक्ट हम लोगों के लिए इट वाज अ कम्प्लीट चैलेंज, आई मीन इट वाज अ चेंज ऑफ आवर माइंडसेट. आई विल से इफ समबडी राइट्स ए हिस्ट्री ऑन इंडियन पब्लिक पॉलिसी तो उसके बारे में लिखेगा 2014 के पहले 2014 के बाद. 2014 के पहले इट वाज अ वाटरशेड. 2014 के पहले मोस्टली पॉलिसीज हमारी बनती थी दफ्तरों में, बन जाती थी भारत सरकार के राज्य सरकार में. आज पॉलिसी बनती है विद लॉट ऑफ कंसल्टेशन एंड द पीपल एंड स्टेक होल्डर्स. एंड द सेकेंड इंपॉर्टेंट डायमेंशन ऑफ द पब्लिक पॉलिसी इज टू मेक इट सस्टेनेबल. और सस्टेनेबिलिटी तभी पॉसिबल है व्हेन यू यूज द टेक्नोलॉजी. टेक्नोलॉजी गिव्स यू अ बिग डायमेंशन. आई वाज एबल टू डू स्वच्छ सर्वेक्षण भी. कल हमने एक वर्कशॉप किया स्वच्छ सर्वेक्षण के बारे में. Can you imagine Swachh Sarvekshan? Because I have lived with it. Continuous from 2016 onwards, har saal Swachh Sarvekshan ko ek naye level pe lekar ke gaye. It was not possible without the use of technology. Today we are able to do that for 40 crore people across the country living in the urban space, and that too on a continuous basis, just because of the technology. We want to make, bring that change in the people's mind through use of technology. Whether you make the city's water secure, whether you make city safe for everybody, you can do that through the public policy. And the public policy using technology, that's why the startups are very, very important. That's why Jai Anusandhan is very, very important. This is the new era of India, and the era of India which is Amrit Kal, the new India. The Prime Minister has sometimes said new India. इनफैक्ट आप अब उत्तर प्रदेश में आप सारे रहते हो. उत्तर प्रदेश में आपने सुना होगा बिकॉज यू आर ऑल डीलिंग विद द पब्लिक पॉलिसी, मस्ट हैव हर्ड आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इज अनदर ग्रेट डूअर. आई रियली एंजॉय वर्किंग विद हिम. इतना मुझे काम करते अच्छा लगता है. आपको अगर उनको कभी सुना होगा, कभी सुनना चाहिए आपको. समटाइम्स इफ यू आर डीलिंग विद द पब्लिक पॉलिसी, सारी चीज़ें आपको यूट्यूब पर उपलब्ध है. ही हैज टेकन ए रिजॉल्व टू टेक दिस स्टेट to the $1 trillion economy. You know what is our economy right now? Hamari kareeb 20 lakh crore ki economy hai, which converts into say around 270-280 billion dollar. From 270-280 billion dollar to $1 trillion is kind of quadrupling it in next 5 years. Do you think it is possible? Nowhere in the world it has been done so far. Jaise maine kaha jo pradhanmantri ji ne kiya कि 1 crore से ज़्यादा मकान हम बना दिए 5-6 साल में बना दिए. नो वेयर ऑन द मदर अर्थ पीपल हैव डन इट. दिस प्लैनेट अर्थ वॉज द न्यू थिंग वॉज रिटन ऑन द प्लैनेट अर्थ विद इंटरवेंशन ऑफ प्राइम मिनिस्टर मोदी. एंड उसके लिए कितनी सारी चीज़, अभी हाल में मेरी एक किताब आई है इसके बारे में, हाउसिंग के बारे में किताब तैयार की है. उसमें बहुत सारे लोगों ने लिखा, उसमें लिखा बहुत सारी चीज़ें हुई है. सो मेनी थिंग्स ऑल थ्रू द पब्लिक पॉलिसी. नोबडी कुड हैव थॉट दैट सच अ थिंग वॉज पॉसिबल. सिमिलरली दिस $1 trillion इकॉनमी, बहुत सारे लोग सोचते हैं कि बहुत मुश्किल काम है, बट वी आर ऑन इट. इट्स अ गेम एंड वी विल मेक इट हैपन. एंड हु विल मेक इट हैपन? यू विल ऑल मेक इट हैपन. यू विल ऑल मेक इट हैपन व्हेन एवरीबडी, हर कोई इस काम से जुड़ जाएगा. पब्लिक पॉलिसी में हर कोई इस काम से जुड़ जाएगा. इट्स अ गेम विच वी कैन, वी हैव मेड सो मेनी थिंग्स. इतनी सारी चीज़ों को किया हुआ पर है देश में. एक और नई चीज़ हो जाएगी, हम $1 trillion इकॉनमी, क्वाड्रपलिंग द इकॉनमी को कर सकते हैं. तब जबकि सारे के सारे स्टेट के हर एक पोटेंशियल हमारे यहाँ बहुत है. उत्तर प्रदेश में आज इतना इंफ्रास्ट्रक्चर में वृद्धि हुई है, चाहे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर में हमारे, अगर देखें तो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में इतने एक्सप्रेसवेज बन गए. आज हमको दिल्ली से लेके आप ईस्टर्न यूपी तक पहुँच सकते हैं जस्ट इन 7-8 आवर्स. बुंदेलखंड पहुँच सकते हैं इन 7-8 आवर्स. इतने सारे एयरपोर्ट, 9 एयरपोर्ट चल रहे हैं, जिसमें 3 हमारे इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं और 2 और इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स बन रहे हैं हमारे. 5 और एयरपोर्ट हमारे अगले 2 साल में चालू हो जाएंगे.
14 एयरपोर्ट हो जाएगा, इसमें 5 इंटरनेशनल एयरपोर्ट होंगे। हमारा जो वाटरवेज अब तो प्रयागराज से लेकर के राइट अप टू फरक्का तक वो पूरा हमारा वाटरवेज बन रहा है। फ्रीट कॉरिडोर, जो दोनों फ्रीट कॉरिडोर ईस्टर्न वेस्टर्न अगर आपको जानकारी होगी, दे क्रॉस इन उत्तर प्रदेश एंड द लार्जेस्ट लेंथ ऑफ द फ्रीट कॉरिडोर ईस्टर्न एंड वेस्टर्न फ्रीट कॉरिडोर इज इन उत्तर प्रदेश। दे आर गोइंग टू कम्प्लीटली रिवोल्यूशनाइज द होल थिंग। जिस प्रकार से हमारा पूरा लॉजिस्टिक्स का मैनेजमेंट होगा, इट्स गोइंग टू रिवोल्यूशनाइज द होल थिंग। जिस प्रकार से हमारे जो अभी डिफेंस कॉरिडोर तमाम सारे पास, अभी हम लोगों ने आपके डायरेक्टर साहब के साथ अभी हमारे लास्ट वीक और कुछ हमारे इंडस्ट्री के लोगों से बात हुई, वी आर इन द प्रोसेस ऑफ गेटिंग द बेस्ट नेम, वेदर इट इज इलेक्ट्रॉनिक्स, सेमीकंडक्टर्स, मेडिकल, थिंक ऑफ एनीथिंग इन उत्तर प्रदेश इज राइट फॉर इट। इट हैज सच ए ह्यूज पोटेंशियल। थ्रू द पब्लिक पॉलिसी वी विल पुश, वी आर ट्राइंग टू क्रिएट एन एनवायरमेंट। देयर इज गोइंग टू बी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट बिटवीन 10 to 12 ऑफ फेब्रुवरी 2023, और उसके पहले हम सारी की सारी पॉलिसी, अगर कल आपने आज का अखबार पढ़ा होगा, अभी कल कैबिनेट ने इंडस्ट्रियल पॉलिसी बनाई, नई इंडस्ट्रियल पॉलिसी, विल फाइंड इट्स इज द बेस्ट पॉलिसी इन द कंट्री। वी आर ट्राइंग टू क्रिएट इको सिस्टम जिससे कि हमारा बेस्ट टैलेंट यहाँ पे आए, बेस्ट जो हमारे जो मैन्युफैक्चरर्स यहाँ पे आए, और हमारे लोगों को रोजगार मिले, हमारे लोग स्किल हो, हमारे लोगों को काम मिले, और हमारे लोग इसको लग करके अपनी इकॉनमी को ग्रो करें। दैट्स द रोल ऑफ द पब्लिक पॉलिसी। बट इस पब्लिक पॉलिसी के बारे में जो प्रधानमंत्री जी बार बार आपने साथ सुना होगा, इज ए टीम इंडिया। ही डजंट से दैट आई एज ए प्राइम मिनिस्टर इज डूइंग एवरीथिंग, नो, और एज ए सेंट्रल गवर्नमेंट इज डूइंग एवरीथिंग, नो, और एज ए स्टेट गवर्नमेंट, इज ए टीम इंडिया। द टीम इंडिया कंस्टिट्यूट्स, जैसे होता है कि टीम इंडिया हमारी, अभी आजकल क्रिकेट का मैच चल रहा होगा, आप लोगों से कितने लोग क्रिकेट देखते हो? ऑल ऑफ यू, वेरी गुड, वेरी गुड। मैं भी देखता हूँ, मैं भी देखता हूँ। अभी आजकल थोड़ा टाइम मुझे कम मिल पाता, नहीं देख पाता, बट मैं अपने मोबाइल के ऊपर थोड़ा सा कभी कभी उससे जो है नंबर देख लेता हूँ कि क्या हुआ, कब कितने बार हम जीते। इस टीम इंडिया, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, लोकल गवर्नमेंट, पब्लिक, प्राइवेट, इज ए टाइम फॉर रिफॉर्मिंग द कंट्री। पूरे देश को बदलने के लिए रिफॉर्म, परफॉर्म एंड ट्रांसफॉर्म का मंत्र दिया प्रधानमंत्री जी ने। रिफॉर्म, परफॉर्म एंड ट्रांसफॉर्म, द पब्लिक पॉलिसी रोल इज इन द रिफॉर्म। एग्जीक्यूटिव लाइक मी, द रोल इज इन परफॉर्म, एंड दिस विल लीड टू ट्रांसफॉर्म, द कंट्री विल ट्रांसफॉर्म। दिस इज द पब्लिक पॉलिसी, स्ट्रेंथ ऑफ द पब्लिक पॉलिसी इज दिस। एंड वहाँ पे हर कोई का रोल है, एवरीबडी हैज़ टू प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल। आप चाहे छोटे एंटरप्रेन्योर हों, बड़े एंटरप्रेन्योर हों, बड़े साइंटिस्ट हों, छोटे साइंटिस्ट हों, छोटे इंजीनियर हों, बड़े इंजीनियर हों, एवरीबडी हैज़ टू प्ले द रोल इज कास्ट। एंड हु हैज़ टू कास्ट द रोल? यू हैव टू कास्ट द रोल। द कंट्री इज ऑन मूव, कंट्री इज लीडिंग टूवर्ड्स दैट। हमारा प्रदेश ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी में तो जाएगा ही जाएगा। लेट मी टेल यू, आई हैव ए फुल कॉन्फिडेंस, वी विल बिकम ए ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी। इनफैक्ट बहुत सारे वर्ल्ड के जो फोरम्स हुए, उसको स्टडी करके अपना रिपोर्ट देना चालू कर दिया कि अब तो भारत 10 trillion dollar इकॉनमी बनने वाला है। तो ये तो होना ही है, दिस इज गोइंग टू हैपन। द क्वेश्चन इज वेदर यू वुड लाइक टू बी पार्ट ऑफ इट, और यू वुड लाइक टू बी, आई मीन यू कैन बी ए बाई स्टैंडर हु इज ओनली वॉचिंग द व्हीकल टू मूव इन फ्रंट ऑफ यू, और वुड यू लाइक टू सिट ऑन द ड्राइविंग सीट एंड ड्राइव दिस टू दैट डेस्टिनेशन। इनफैक्ट एज IITian, एज ए, I take so much of pride in being part of, in fact at every forum I share ki I am from IIT Kanpur. People know me, I mean, because my pride, I gave you the story how I could have become a BHU IIT student. I could have been there in some college in my village, but God had destined me to come here. That's how the God has destined me to work with you, and the God has destined me to come and talk to you. So you all have that potential. You should be part of, you should feel, what is that I can do? How can I get associated so that the country marches ahead during Amrit Kaal to become a developed country by August 2047? So I close my discussion here. If you have any questions, I'll be very happy to say that. And let me thank you. Who is Sivans Pandey? He is not here. He is the one who invited me. And he is not here.
I hope he is hearing through the digital mode, because today we can get connected on the digital mode. So if he is, because he is the one who contacted me, and that's how I got, I thought there is an opportunity to talk to my colleagues, not only from IIT Kanpur. What motivated me is a pan IIT event. So all 23 IITs are going to hear. And maybe some of you are going to make big, big difference to this whole journey. चलिए तो शिवांश पांडे जी को बोलिएगा मैंने धन्यवाद कहा है. आई थैंक यू ऑल फॉर इनवाइटिंग मी एंड टू बी पार्ट ऑफ यू. थैंक यू. यस आई विल टेक ओनली कपल ऑफ क्वेश्चंस बिकॉज time is short. I also have to move. Yeah. Yes, sir. Firstly, a huge thank you for this extremely inspiring and insightful talk, sir. Actually, our students are very excited since a long time to talk to you. So we'll just take a couple of questions. Okay, please do. My name is Suryansh Gaur. My name is Suryansh Gaur, and I'm a second year undergraduate, pursuing chemical engineering. And my question was regarding decision making. That so you told everyone that basically when you were like graduating, you were confused about like deciding what to do and what to do next. And many times in our age, like dilemma caused that. And you asked many of the professors who are like really experienced, and they were advising you to do something like going to America because it's fine for you. But still, you had doubts. So how did you like manage to get those advices from professors and still doing something that you like? ठीक. सम मोर क्वेश्चंस और भी कोई क्वेश्चन? आई कम बैक टू प्लीज टेक सीट. यस थैंक यू सर फॉर दिस लाइक रादर इनसाइटफुल टॉक दैट यू गिव टू अस. सो माय क्वेश्चन रिगार्डिंग इज दैट यू आर वर्किंग एज अ चीफ सेक्रेटरी ऑफ द यूपी गवर्नमेंट सिंस आई गेस डिसेंबर 2021. आफ्टर दिस यू करेक्ट. So, like, sir, how has the implementation of the ODOP, the One District, One Policy, been so far in the UP government, by the UP government? Because once I heard of this and the fact that we have so many small industries, so many districts that have the potential to be marketed in the international community, and yet we have not actually done so. So I was amazed, and I wish to wonder. Okay, Andrew, what's your name? Shreyans Thakur, B.Tech Chemical Engineering, 4th year. Okay, good. So, yes. Sir, my name is Krishna Pandey. And my question is, sir, sometimes we are watching that there are a lot of government policies are working, but people are not aware about it. And sometimes the people are knowing the policy, but they are not implementing it. So my question is that how can we involve a lot of people in the government policy so that we can make the society better? Good afternoon, sir. My name is Shishir. I am pursuing my B.Tech from Civil Engineering Department. First of all, I would like to pay my utmost respect for all the work that you have done for our country. Sir, as you mentioned that use of native language can exponentially increase the creativity and efficiency of the people from all the regions of the country. But today we see that English is mandatory in major institutions and even in professional works. Sir, but I believe that people should have the liberty of the language. How can we implement this policy, and what can be the probable challenges? Thank you. Yes, one more question. I think the time is also constant. Yes, batai. Good evening. Good morning, sir. This is Abhishek, PhD student. There is no question from any lady, so I would like to take one question from one lady. So the next, all the ladies may raise hand, otherwise I will point out any of you. Sir, my question is, from the independence, the Bihar and UP are the same. They started as the same, but क्या नाम आपका नाम क्या है? अभिषेक, PSC. But right now I am saying that Bihar don't have a major industry like in UP, and there is no university which is under top 200 in the Bihar. But in the UP I have seen in the morning. Thank you. Yes, sir. There are universities. So now it's a time for the lady. Any of the ladies who will volunteer? Full volunteer. I mean, since the ladies are, हमारे समय में तो बहुत कम ladies हुआ करती थी. मतलब हमारे class में हम 200 के आसपास थे B.Tech class में, और केवल दो lady थी. एक का नाम था I'm forgetting the name. She was from Malaysia.
एंड उसका नाम मुझे अभी भूल रहा, दूसरे का नाम था गीतिके चड्ढा, सी वॉज फ्रॉम पंजाब। तो ओनली टू लेडीज इन द बैच ऑफ 200, मोस्ट सॉट आफ्टर, उस समय बहुत सारे लोग सोचते थे कि इनसे दोस्ती करने के लिए। सो विच लेडी, लेट मी आस्क दिस दिस लेडी हियर हु इज सीइंग द मोबाइल, आई थिंक शी इज वर्किंग ऑन मोबाइल, इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यस गिव इट टू हर, दिस फोन यस, व्हाट्स योर नेम? My name is Shreya. I am from Economics Department. So I have a more general question. Like, you got 10 CPI in college. So, despite you, like, what was the motivation to work, study so much for it? And then, how did you later decide that you want to go for IAS and not go for education career? ठीक है, आई थिंक लेट मी क्लोज इट। हाँ अच्छा बोलिए, हाँ बोलिए, ओके अंतिम, दिस इज द लास्ट क्वेश्चन, हाँ बोलिए, माइक दे। आई जस्ट वांटेड टू नो हाउ इन्वॉल्व्ड वर यू इन द स्टूडेंट एक्टिविटीज दैट वर डन हियर अपार्ट फ्रॉम द एकेडमिक एंड स्टडी एक्टिविटीज। ठीक है, ओके लेट मी आस्क द सिंपलेस्ट क्वेश्चन, लेट मी आंसर द सिंपलेस्ट क्वेश्चन, स्टार्ट विद द सिंपलेस्ट एंड योर्स इज द सिंपलेस्ट। सो let me tell you, I was not only 10.0 CPIE, but I was also the best all-rounder of my batch. And there is a gold medal, and I got that gold medal also, best all-rounder gold medal. So, and also let me tell you, and obviously 10.0, so I was topper of the batch, but also topper of my department. But my project was also adjudged as the best BTech project of electrical engineering. And I was awarded for that also. In fact, I have a photograph when I fifth time when I went on the manch, जो आपके मंच पे जब गया, तो the whole hall was standing. पूरा hall आपका hall 7 में हो रहा था. My mother and father were there. My mother is illiterate. She is no more. मेरी माँ जो है पढ़ी लिखी नहीं थी और मेरे फादर बहुत कम पढ़े लिखे, बड़े साधारण सी नौकरी में थे। लेकिन माई मदर एंड फादर आई कुड सी दे वर वीपिंग एंड होल हॉल वॉज, जैसे आप ताली बजा रहे हो, सारा हॉल ताली बजा रहा था व्हेन आई वेंट फॉर द फिफ्थ टाइम फॉर रिसीविंग द अवार्ड। बाकी लोग एक बार या दो बार जाते गए थे। इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ आई वॉज ओनली स्टडिंग, लेट मी टेल यू आई वॉज सो मच इन्वॉल्व इन द स्टूडेंट अफेयर्स। मे बी जिम खाना की एक्टिविटीज़ में भी इन्वॉल्व हुआ करता था। इनफैक्ट यहाँ पे पहला बुक बैंक, आई डोंट नो चलता कि नहीं चलता, क्योंकि आई केम फ्रॉम वेरी मॉडेस्ट बैकग्राउंड, हम किताब नहीं खरीद सकते थे, इतनी महंगी किताब नहीं खरीद सकते थे। तो इसलिए मैडम शांता मैडम का जो मैंने नाम बताया, उनके साथ मिल करके मैंने बुक बैंक स्थापित किया था कि जिससे कि हमारे जैसे बच्चों को किताब हम लाइब्रेरी से नहीं मिले तो उनसे हम किताब ले सकें। और हम 10% पे लेते थे, 10% में भी 5% वापस कर देते थे। तो जो बड़ी रश्मि खालिडे की किताब होती थी, इतनी महंगी किताब होती थी, अभी भी आप पढ़ते होगे रश्मि खालिडे पढ़ते होगे, तो रश्मि खालिडे की किताब हमको जो कुछ थोड़े से रुपए में मिल जाती थी। और इसके बावजूद कि मुझे तो सारा का सारा मेरा फीस भी माफ़ था और उसमें मेरिट कमिंस स्कॉलरशिप भी मुझे मिलती थी, फादर भी मुझे थोड़ा सपोर्ट करते थे, लेकिन फिर भी ऐसे बच्चों को स्कूल पर किताब मिल सके। मैं मेस का सेक्रेटरी भी हुआ करता था, हॉल 5 के मेस का सेक्रेटरी भी हुआ करता था। और मैं बता दूँ कि मैं जब फर्स्ट ईयर में था तो लखनऊ से कानपुर हम दौड़ करके गए थे। आई वॉज वन ऑफ द प्रो एक्टिव मेम्बर ऑफ दैट, जिसमें कुछ 3 लोगों ने पूरा दौड़ा था, उसमें मैं भी एक दौड़ा था। और लखनऊ से खजुराहो हम साइकिल एक्सपीडिशन पे गए थे, 3 दिन जान लगाए थे, 2 दिन में लौट के आए थे। उसको भी मैंने लीड किया था बिकॉज मैं NCC का अंडर ऑफिसर भी हुआ करता था, अभी पता नहीं NCC है ना। मेजर मुथैया हमारे मेजर होते थे, सूबेदार मेजर सिंह थे, मुझे पूरा नाम याद नहीं है। तो आई वॉज इन्वॉल्व फुल्ली इन, चाहे वो टेनिस खेलना हो, चाहे स्पोर्ट्स हो। हम अभी बता रहे थे, आपके डायरेक्टर साहब से बता रहे थे कि घोष दादा हुआ करते थे हमारे स्पोर्ट्स के टीचर होते थे, हॉकी के टीचर थे, अभी वो नहीं है, ही इज़ नो मोर, वेरी नाइस, छोटे से बड़े अच्छे से ठिकने से हुआ करते थे घोष दादा। हम लोग को ये L7 में दौड़ाया करते थे, नीचे से 7वें मंजिल चढ़ के जाओ, 7वें मंजिल दौड़ के जाओ, 5 बार दौड़ाते थे हम लोग, पूरे पस्त हो जाते थे, लेकिन तब भी करते थे। तो आई वॉज फुल्ली इन्वॉल्व इन ऑल दिस, आई यूज टू इन्जॉय ऑल दिस। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि मेरे पिताजी ने बचपन में कीड़ा डाल दिया था मेरे मन में, यू हैव टू बी द बेस्ट। थैंक यू।
जब गांव में जब हम पढ़ते थे तभी उन्होंने कहा कि यू हैव टू बी बेस्ट। तो जो पिताजी ने कीड़ा डाल दिया मेरे मन में वो कीड़ा हमेशा पैदा रहा। और वही नहीं, जब मैं ऑस्ट्रेलिया सिडनी में पढ़ने गया तो वहाँ भी टॉप किया, सिडनी यूनिवर्सिटी में भी। वहाँ पर जो आपका जो डीन्स स्कॉलर की जो लिस्ट वहाँ पर लगा हुआ उसमें डीन मुझे बुलाया गया खासतौर से पुरस्कार देने के लिए। आई वेंट बैक टू माई यूनिवर्सिटी टू रिसीव दैट अवार्ड इन सिडनी। जब मैं ISS हेग में पढ़ा तो हेग में भी आई टॉप देयर इन द जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट पब्लिक पॉलिसी के, वहाँ भी मैंने टॉप किया क्योंकि वो कीड़ा मेरे पिताजी ने डाल दिया। और सर्विस में भी वो कीड़ा अभी भी बना हुआ है, ठीक है। सो दिस इज आई मीन आई कांट थैंक इट, दिस इज पार्ट ऑफ माई DNA एंड दैट इज वाई नॉट ओनली इन IAS, लेट मी टेल यू, मैं आपके डायरेक्टर साहब बताया कि मैंने इंजीनियरिंग सर्विसेज केवल प्रैक्टिस देने के लिए किया। आपको इंजीनियरिंग सर्विसेज बच्चे जानते होंगे, इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज, तो इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज का मैंने इम्तहान खाली प्रैक्टिस के लिए दिया था। आई नेवर इंटेंडेड टू ज्वाइन इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज। और मैंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का स्टूडेंट था, बट इलेक्ट्रिकल भी और इलेक्ट्रॉनिक्स भी दोनों मैंने दिया, ताकि चार पेपर इसका दूंगा, चार पेपर, आठ पेपर हो जाएंगे। दो इंटरव्यू दूंगा, एक इंटरव्यू इसका, एक इंटरव्यू उसका, और साथ में जनरल स्टडीज का पेपर मैं दूंगा। वो सारे इम्तहान मैंने दिए थे ओनली फॉर प्रैक्टिस। यू नो द रिजल्ट जब आया तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में आई वॉज द फर्स्ट इन द कंट्री। इलेक्ट्रॉनिक्स में आई वॉज सेकेंड इन द कंट्री। तो ये मैं इसका क्रेडिट केवल एक आदमी को देता हूँ, अपने फादर को देता हूँ, अपने को नहीं। या तो मैं भगवान को देता हूँ, मेरे फादर भी नहीं है, मतलब वो मेरे फादर भी नहीं है, लेकिन ये है कि मेरे पिताजी ने बचपन में ऐसा कीड़ा डाल दिया कि वो कीड़ा अभी भी चलता, मेरे साथ चलता है। तो टू बी द बेस्ट वेयर एवर यू आर। और मुझे लगता है कि अगर वो पड़ जाए कीड़ा तो फिर तकलीफ भी होती है। यस यू आर ऑल्सो, मतलब बहुत सारी चीज़ें आपको फॉरगो करनी पड़ती है, लेकिन एट द सेम टाइम यू फील गुड कि हम आई एम एबल टू कंट्रीब्यूट टू द बेस्ट, ठीक है। दिस इज वन। इनफैक्ट हमारी जो बीटेक का जो प्रोजेक्ट था, दैट वॉज ऑल्सो एट द बेस्ट बीटेक प्रोजेक्ट रखते हैं। क्या प्रोजेक्ट था आपको मालूम है? आज की डेट में इतने सारे जो आप टाइपराइटर करते हो, जितने सारे टाइपराइटर आप जो कंप्यूटराइज सारा चीज़ है, प्रोफेसर श्रीवस्तन आए थे। प्रोफेसर श्रीवस्तन आप जानते होंगे, प्रोफेसर श्रीवस्तन है जस्ट कम यंग प्रोफेसर हुज वाइफ वॉज नॉट लिविंग विद हिम, ही वॉज लिविंग अलोन बिकॉज वाइफ उनकी बैंक में काम करती थी, कहीं उड़ीसा में काम करती थी। ही हैड कम फ्रॉम US एंड ही वॉज अ कम्प्लीटली डिफरेंट मैन। तो मी एंड माई पार्टनर हु वॉज हु इज नो मोर, कैंसर से उसका डेथ हो गया, उसका हम दोनों ने मिलकर के तय किया कि हम इनके साथ काम करेंगे। एंड वी मेट प्लॉटर, और जब हमने कॉल लिखवाया हमने उसके प्लॉटर बनाने के लिए, बिकॉज वो अमेरिका से आए थे, ही वॉज स्टिल नॉट हिंदुस्तानी सिस्टम कभी वो एडॉप्ट नहीं हुए थे। उनके घर पे हम रात रात में बैठ करके चीज़ों को बनाया करते थे, फिर लैब में आगे किया करते थे। और वो प्लॉटर जब उसने कॉ लिखा कि अपना कॉ बना दिया, उसको हमने कुछ दिया और वो कॉ बना दिया, तो लगा कि लोगों को कि दिस वॉज द बेस्ट एंड दिस इज द प्रोजेक्ट विच शुड बी अवार्डेड। सो आई वॉज इन्वॉल्व एवरीवेयर एंड ओनली दैट कीड़ा जो मेरे पिताजी ने डाला, या भगवान की जो इच्छा थी, भगवान ने जो उसको किया, दैट्स हाउ आई हैव worked and I give that credit to my father and to the God who has been with me. Thank you. जो एक आपने बात की जो है इसके बारे में, बिहार एंड यूपी के बारे में, द पब्लिक पॉलिसी इन गवर्नेंस मेक्स ऑल द डिफरेंस। आई डोंट हैव टू से मच अबाउट इट। हमारे उत्तर प्रदेश में मैं यहाँ अपना एग्जाम्पल बिहार और यूपी से कंपेयर नहीं करूँगा, उत्तर प्रदेश बिफोर 2017 एंड उत्तर प्रदेश आफ्टर 2017, बिफोर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी जब इसके उन्होंने ज्वाइन किया, मैं उसके पहले भी उत्तर प्रदेश में भारत सरकार का सेक्रेटरी था हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर, उसके पहले मैं एडिशनल सेक्रेटरी था अर्बन डेवलपमेंट का। यूपी में थिंग्स आर नॉट हैपनिंग। आज जो हमने बताया आपको प्रधानमंत्री आवास योजना में, आज उत्तर प्रदेश में करीब 11 लाख से ज़्यादा लोगों को मकान प्रधानमंत्री आवास योजना का मिल चुका है, 13 लाख से ज़्यादा का सेंक्शन, 13.5 लाख लोगों का सेंक्शन मिला। यू नो 2017 के पहले स्कीम 2 साल से चल रही थी, 18,000 भी सेंक्शन नहीं हुए थे और एक भी मकान पे काम नहीं चल रहा था। दैट इज द डिफरेंस बिटवीन गवर्नेंस एंड द पब्लिक पॉलिसी। व्हाट हमारे चीफ मिनिस्टर जो है योगी आदित्यनाथ जी ने किया कि नाउ इट्स अ डिलीवरिंग सिस्टम। तो आपको पब्लिक पॉलिसी के साथ पब्लिक पॉलिसी का इम्प्लीमेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है एंड दैट मेक्स अ डिफरेंस। आई डोंट हैव टू से मच अबाउट यूपी एंड बिहार। आपने बात की कि जो है इंग्लिश क्यों नहीं मैंडेटरी बनाया जाता है, बिल्कुल नहीं, ज़रूरत नहीं है।
हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी सेज वी हैव टू नो इंग्लिश, लेकिन वी हैव टू ऑल्सो बी वर्नाकुनल, हमारा जो लोकल वर्नाकुलर है, हिंदी हो, मलयाली हो, बंगाली हो, गुजराती हो, हम हर एक वर्नाकुलर के साथ हमको करना चाहिए, हम उस लैंग्वेज में ट्रेड कर। आपको लगता है कि मैं अंग्रेजी नहीं बोल सकता हूँ? मैं हर फोरम पे जाकर अंग्रेजी बोलता हूँ, मैंने विदेश के विश्वविद्यालय में पढ़ाया भी है, लेकिन लेकिन ऐसे फोरम में जहाँ हमें हिंदी का काम कर सकते हैं, हमें हिंदी का प्रयोग करना चाहिए। और इसीलिए माननीय अभी गृह मंत्री जी ने हाल में मेडिकल एजुकेशन के सारे सिलेबस को, मेडिकल का सारा सारा होता है, उसको उन्होंने हिंदी में उसको कन्वर्ट करके सिलेबस हो गया। यहाँ पे हमारे यहाँ एक स्टूडेंट हुआ करते थे, उनका नाम याद नहीं है मुझे, भी ध्यान भूल रहा, दिमाग से भी भूल रहा है, क्योंकि इतने साल पुरानी बात मैं कर रहा हूँ। उन्होंने अपनी PhD हिंदी में लिखने की कोशिश की थी और IIT डिड नॉट एक्सेप्ट इट, बट मैं समझता हूँ कि आज अगर कोई लिखेगा तो प्रोफेसर करंदीकर विल बी वेरी हैप्पी टू एक्सेप्ट इट। आई कैन से दैट बिकॉज अभी मुझे इतनी बढ़िया फीलिंग हुई IIT में, जो मैं राउंड किया उसे राउंड करने के बाद इतनी बढ़िया फीलिंग हुई कि मुझे लगा कि IIT इज़ कम्प्लीटली चेंज्ड, इट्स नो मोर अमेरिकन IIT, इट्स इंडियन IIT। जब हम पढ़ते थे तो अमेरिकन IIT हुआ करता था, ये अमेरिका का आधिपत्य हमारे IIT पे ज़्यादा हुआ करता था देन हिंदुस्तान के मुताबिक। प्रोफेसर शर्मा इसीलिए कहते थे व्हेन आई वाज इन फिलाडेल्फिया, व्हेन आई वाज इन लॉस एंजलिस, इसलिए करते थे ताकि हमको इम्प्रेस करने के लिए कि हम भी वही लॉस एंजलिस। और अब करें, मुझे लगता है कि आज आपका एग्जाम्पल चेन्नई और बेंगलोर और तमाम सारे जगहों के एग्जाम्पल दिए जाते होंगे, बिकॉज आवर सोसाइटी इज़ दैट, आवर स्ट्रेंथ इज़ दैट। इसलिए अंग्रेजी को हटाना नहीं, अंग्रेजी का बहुत बड़ा स्ट्रेंथ है, हमें अंग्रेजी इसलिए जानना ताकि हम पूरे दुनिया में अंग्रेजी है, हम उसी से दुनिया को मतलब जो हम जो कुछ बना रहे हैं, वी हैव टू बिकम लोकल टू ग्लोबल, तभी हो सकते हैं जब अंग्रेजी बहुत अच्छे से जानते होंगे। लेकिन अपने यहाँ हर कोई की ताकत को हम अगर तब स्वीकार कर पाएंगे जब हम अपनी भाषा में बात करें, हमारी बहुत ताकत है। गाँव को मैंने बताया आपको एग्जाम्पल इसलिए नहीं दिया कि मुझे अपना इंप्रेशन आपके छाड़ना था, मैं सोच आपको एग्जाम्पल इसलिए देगा कि एक साधारण सा बच्चा जो कि पेड़ के नीचे पढ़ता था, आज वो उत्तर प्रदेश का चीफ सेक्रेटरी है, वो भारत सरकार का अर्बन सेक्रेटरी है, और वो इतने सारे स्मार्ट सिटी से लेकर क्या क्या अर्बन के प्रोग्राम चलाता था। ये देश की ताकत है, ये हमारे देश की ताकत है, हमारे देश की डेमोक्रेसी की ताकत है। आज हमारे प्रधानमंत्री जी कहाँ से निकल, उनका बैकग्राउंड आप पढ़िए, यू विल फील सो प्राउड। लेट लैंग्वेज नॉट बिकम ए बैरियर। ये मैंने जब विदेश में जब मैंने देखा तो मुझे लगा, अरे इन लोगों को इतना ज़्यादा प्राउड है तो हम क्यों नहीं प्राउड फील करेंगे? वाई शुड आई फील हम एशेम्ड कि हम अंग्रेजी नहीं बात करें, हमारा विशेष क्यों? क्योंकि भाषा तो केवल अभिव्यक्ति का साधन है और कुछ नहीं है। लैंग्वेज इज ओनली टू गेट अस एक्सप्रेस व्हाट आई वांट टू से, और जहां हमको सबसे अच्छा लगता है हम उसकी बात करें। जो आपने बात की ODOP अवेयरनेस की बात की, मैंने आपसे बात की कि पब्लिक इंगेजमेंट नाउ इट इज़ बींग डन इन अ बिग लेवल, बहुत सारा हो रहा है। आई थिंक थोड़ा सा आपको पब्लिक पॉलिसी का आप काम करते हैं, आप जरा इसको ध्यान देखें, बहुत सारा काम हो रहा है इसके बारे में, हाउ टू इंगेज विद द पीपल। इनफैक्ट नाउ मेनी थिंग्स आर गेटिंग एंगेज विद द पीपल, दैट इज हाउ थिंग्स आर, देयर इज लॉट ऑफ पब्लिक क्या कहते हैं इन्वॉल्वमेंट एंड ओनरशिप, बिकॉज दैट्स काइंड ऑफ थिंग विच इज़ ए न्यू थिंग विच यू हैव लर्नड। जो मैंने बताया कि कम्प्लीट इट्स ए पैराडाइम शिफ्ट, कम्प्लीट चेंज हुआ 2014 के बाद से, जब प्रधानमंत्री जी से हमने सीखना चालू किया, हम लोगों के नया इतना लगा कि हम नया एडमिनिस्ट्रेटर बन गए। ODOP के बारे में इनफैक्ट ये आइडिया हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी की है, देश को उनका जो मैंने बहुत सारी चीज़ हमारे मुख्यमंत्री जी ने दिया, जिसमें एक ODOP की आइडिया उनका पहला आइडिया था कि कैसे हम वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, हर जिले में कम से कम एक तो प्रोडक्ट निकालें जो वहाँ का जो है स्किल को, वहाँ के लोकल जो वहाँ की जो विधा है, वहाँ का लोकल रिसोर्सेज है, उसको जो सामने दुनिया के सामने लेके जाए। एंड टुडे ODOP इज डूइंग ट्रिमेंडस, बट ड्यू आई एम नॉट सेइंग दैट इट हैज अचीव्ड इट्स द अल्टीमेट, वी आर वर्किंग ऑन इट, बहुत सारी चीज़ कर रहे हैं जो आने वाले समय आपको दिखेगा कि हाउ टू मेक इट फर्दर और आगे बढ़ा सकते हैं। द लास्ट थिंग इज ये सूर्यांश में आई जस्ट कुछ पूछा था आपने, समथिंग आई जस्ट फॉरगेट सूर्यांश, यस व्हाट इज दैट? यस, ये एडवाइजरी के बारे में कि डिसीजन मेकिंग कि हम क्यों किए, कैसे किए, मैंने आपको बता दिया कि क्यों किया, और मैंने लुक बैक, अब मैं तो हर चीज़ को सर्किट जैसे देखता हूँ, लेट मी टेल यू,
जब हम आर एन विश्वास का सर्किट किया करते थे, खटखट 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 यूँ करके हम सर्किट में चला करते थे कि अब ये देखो ये यहाँ से एम्पियर ऐसे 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 हो रहा है, और जब हम पब्लिक के साथ काम करते तो वैसे ही मैं सर्किट जैसे देख के काम करता हूँ। तो हमें जो लर्निंग हुई यहाँ पे आईआईटी की जो लर्निंग है उसे ग्रेट लर्निंग। बट लेट मी टेल यू, सिविल सर्विसेज इज नॉट द ओनली वेयर यू कैन कंट्रीब्यूट। यू कैन कंट्रीब्यूट इन एनी प्लेस एज ए स्टार्टअप, इन एंटरप्रेन्योरशिप, इन एनी बिजनेस, एनी वेयर। टूडे कंट्री इज कम्प्लीटली चेंज। जब हम हायर सेकेंडरी किए थे तो हमारे सामने क्या था, हमने पूछा क्या करें, उन्होंने कहा कि बेस्ट इज आईआईटी एंड आईएसएम, यही सब सारा बेस्ट होता था, हमने वही किया। आज की डेट में अगर आप फैशन में भी जाओगे, टूरिज्म में जाओगे, अब किसी भी गो टू स्पोर्ट्समैन बढ़ोगे, टुडे अभी हाल में जब कॉमनवेल्थ गेम्स हुआ था तो कितने हमारे पास मेडल आए थे, 22 गोल्ड मेडल आए थे। पहले हम लोग सोचते थे कि गोल्ड मेडल में हमको सिल्वर या ब्रॉन्ज एक दो मिल जाता था बहुत खुशी होती थी, 22 गोल्ड मेडल आए थे। ओलंपिक्स हो, एशियन गेम्स हो, हर फोरम पे स्पोर्ट्स कितना ज़्यादा फर्क है। ऐसे ऐसे स्पोर्ट्स में हिंदुस्तान आज मेडल ले रहा है जिसके बारे में सोचते नहीं थे। दैट इज द चेंज इंडिया। एंड द ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर सेज न्यू इंडिया, न्यू इंडिया इज दिस इंडिया, द वेकेंट इंडिया विच हैज रियलाइज इट्स स्ट्रेंथ, विच इज एस्पायरिंग टू बिकम डेवलप्ड नेशन, विच इज एस्पायरिंग टू बिकम विश्व गुरु, द नॉलेज पावर विच विल प्रोवाइड the light to the rest of the world. Om Tam Soma Jyotirgamaya. That is the strength of India, which we have realized. That is the path on which India is moving. In fact, मैं आप लोगों से कहूँगा, as a public policy person, should read more. आप चाहे भारत सरकार की वेबसाइट के ऊपर, स्टेट गवर्नमेंट की वेबसाइट के ऊपर आप जाके देखिए, आप ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी चीज़ों पर देखिए, थोड़ा रिसर्च करिए, और आपको कितनी सारी अपॉर्चुनिटी नज़र आएगी और इतना आनंद आएगा। When I do all this, I really love, I enjoy my work. Why do you achieve? Because padhna, padhne ke liye, it is not a load for me. It's just enjoyment for me. Work karne ke liye, it's an enjoyment for me. When you start enjoying your work, you will really understand what is the power of this. I wish you all the very best. I'll close it here because I have another commitment, so I cannot go further. Thank you. If you have something unanswered, There will be the second time when I'll come back to you to answer that. Thank you. Huge thank you, sir. I now request Honorable Director, sir, Professor Karandikar, sir, to please provide, sir, with a moment.